Ma'am, should we wait for 5 more minutes? Okay, I think the registration is full now, like 100 we can add. Yeah, we can start now then. Oh, Jasmini. Should I share my screen or you are going to share something first? Ma'am, we are going to share something. Okay. Oh, Jasmini, you can start now. Good evening and a very warm welcome to one and all present here. Today, we have come together to participate in a special webinar on the impact of COVID-19 on scholastic performance, mood, and behavioral issues of children, organized by the Women's Health Team of Students Against COVID, and hosted by our guest of honor, Dr. Sameeksha Sahu. With such initiatives, the SAC aims to bring students and allies together across the globe to create a common platform, to share ideas, and to inspire and empower young minds to become a part of the fight against the global pandemic. Our speaker for the day is Dr. Sameeksha Sahu, MD Gold Medalist Pune, MIPS. Dr. Sahu did her senior residency at Gandhi Medical College, Bhopal, and is currently working as a consultant psychiatrist at the Bhopal Neuropsychiatric Clinic and Diagnostic Center. She takes special interest in the field of child and adolescent psychiatry and has multiple publications and presentations to her credit at several national conferences. She was awarded the Lakshmi Shanti Award for the best research and presentation by a female member. We are honored to have her with us today. We welcome you, ma'am. I now hand over the mic to Dr. Sahu. Thank you for the such a warm welcome. There is some problem. I can't share my screen. Okay. Now I can. Okay. First of all, I can see in the audience, we have a lot of little ones just rumbling on their seats. So a very good evening to all of you. I know din bhar aap logo ko class bhi attend karna padta hai aur shaam ko main webinar bhi karwa rahi hu, but ye webinar aapke liye, aapke parents ke liye bahut zyada zaruri hai. Isse hum ye sikhenge ki COVID-19 ke karan aapke sath kya kya problems aa rahi hain, jiske karan aapke academics kharab ho rahe hain, aapki scholastic performance decline ho rahi hai, आपको लर्निंग प्रॉब्लम आ रहा है, आपका बिहेवियर चेंज हो रहा है, आपको एंजाइटी बढ़ रही है, तो ये सब के बारे में आई एम गोइंग टू सेंसिटाइज यू. अगर किसी को कोई भी डाउट रहता है बीच प्रेजेंटेशंस में, दे कैन पुट इट इन द चैट बॉक्स, वी विल गेट बैक टू इट टुवर्ड्स द एंड. सो नाउ आई विल बी स्टार्टिंग ऑफ माई प्रेजेंटेशन. फर्स्ट ऑफ ऑल, आई थिंक समबडी इज स्क्रिबलिंग, कैन दे स्टॉप डूइंग दिस? हेलो. Okay, thank you. Okay, so now, just a second. Okay, this is happening again. Who is doing this? So impact of COVID-19 pandemic on scholastic performance, mood and behavioral issues of children. Now, the first thing we have to understand that we are not alone in this.
आप लोगों को ये समझना पड़ेगा कि हमारे साथ साथ देयर आर मोर देन 188 कंट्रीज जिन लोगों ने अपने स्कूल बंद कर दिए हैं, और आपकी तरह ऐसे देयर आर मिलियंस ऑफ बिलियंस ऑफ चिल्ड्रन जो घर पे बैठ के कंप्यूटर स्क्रीन के सामने पढ़ाई कर रहे हैं. इन सब से क्या हो रहा है, देयर इज लाइक अ सिग्निफिकेंट राइज इन मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ इश्यूज. एंड आप लोगों को खुद के ऊपर थोड़ा सा प्राउड भी फील होना चाहिए. सो कोविड इज अ सैड थिंग, बट यू आर अ पार्ट ऑफ हिस्ट्री नाउ, यू आर मेकिंग हिस्ट्री. मतलब वर्ल्ड की हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हो रहा है कि इतने सारे बच्चे स्कूल जो है ऑनलाइन मीडियम से अटेंड कर रहे हैं, अकेडमिक्स ऑनलाइन हो रहा है. आज मैं अपने स्टेट में बैठ के आप लोगों से, आप इंडिया के जगह जगह पर हैं, कनेक्ट कर पा रही हूँ. सो सम वे ऑर द अदर वी हैव टू लुक एट द सिल्वर लाइनिंग कि यू आर अ पार्ट ऑफ हिस्ट्री एंड आफ्टर यू विल टू रिविजिट दिस मेमोरीज एंड मे बी लाफ अबाउट इट. नाउ वी हैव टू अंडरस्टैंड कि साइकोलॉजिकल इफेक्ट्स कोविड 19 के कारण क्या आ रहे हैं. देखिए, अ लॉट ऑफ चिल्ड्रन दे हैव वरी, एंजाइटी, फियर कि कोविड क्या है, क्या नहीं है, हम सेफ हैं, नहीं है, क्या होगा हमारे घर वालों को. दे आर गेटिंग वेरी एंग्री, दे आर गेटिंग डिसअपॉइंटेड, दे आर गेटिंग सेपरेटेड फ्रॉम देयर पीयर्स. देर इज अ चेंज इन डेली रूटीन. पहले सुबह उठते थे, स्कूल जाया करते थे, बस राइड थी, बस में फ्रेंड्स थे, सब साथ में टिफिन खाते थे, प्ले ग्रुप्स होते थे, अब वो सब बंद हो चुका है. स्लीप पैटर्न बदल गया है, सुबह उठ के स्कूल नहीं जाना होता तो बच्चे लेट होने लगे हैं, कोई टाइम टेबल नहीं रहा है, तो लाइफ बहुत ज़्यादा डिसऑर्गेनाइज सी हो गई है. हमारे साथ साथ, इन सब के साथ साथ जो इलेक्ट्रॉनिक्स का यूज़ है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ता जा चुका है. आप लोगों को एक बात बताती हूँ कि जो साइंटिस्ट होते हैं, दे आर डूइंग अ लॉट ऑफ रिसर्च. सो व्हाट दे फाउंड कि अगर सोशल आइसोलेशन रहता है बच्चों में, स्पेशली इस एज में, इफ दे डोंट हैव फ्रेंड्स टू कम्युनिकेट, they don't have environment to stimulate themselves, then what happens, un logo ka brain utna acche se develop nahi karta. But unfortunately covid ke chakkar mein hum log sab bahar bhi nahi ja pa rahe hain, but thanks to social media and thanks to these platforms we are able to interact. So some way or the other there is a little bit golden lining ki hum apni problems, anxiety dusro ke sath share kar sakte hain. तो भाई जब स्कूल पहली बार बंद हुए, एवरीबडी वॉज वेरी हैप्पी. देर आर नो स्कूल्स, नो एग्जाम्स, टेंथ बोर्ड गॉट डिलेड, नीट गॉट डिलेड, अ लॉट ऑफ थिंग्स गॉट डिलेड. बट वॉट ऑल्सो गॉट अफेक्टेड वॉज अ, देर वॉज अ स्ट्रक्चर एंड स्टिमुलेशन, देर वॉज इंक्रीज होम टाइम. आप लोग लकी हैं, बट देर आर लॉट ऑफ स्टूडेंट्स और लॉट ऑफ चिल्ड्रन जिनके घर में इन्वायरमेंट अच्छा नहीं होता, जहाँ पे पेरेंट्स आर नॉट वेरी गुड और द इन्वायरमेंट वे आर दे आर लिविंग, जैसे जो फॉस्टर केयर में रहते हैं, ऑफनेजेस में रहते हैं, तो दे आर गेटिंग सब्जेक्टेड टू डोमेस्टिक अब्यूज. घर में मारपीट होती है, बहुत बुरा बुरा इन्वायरमेंट उनको फेस करना पड़ता है. देन देर इज लैक ऑफ एक्सेस टू स्कूल. जैसे कि आंगनवाड़ी जो होते हैं उन सब के थ्रू क्या होता है, बच्चों को स्कूल्स में खाना मिलता है, एजुकेशन मिलती है, एक्सरसाइज मिलता है, बट अब वो सब नहीं हो पा रहा है. देर इज नो फिजिकल एक्टिविटी, नो गेम पीरियड, एंड देर आर नो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी. तो बच्चे इतने ज़्यादा बोर हो चुके हैं कि वो अपना सारा फ्रस्ट्रेशन अभी इस वेबिनार पे निकाल रहे हैं, दे आर स्क्रिबलिंग ऑन दिस प्लेटफॉर्म, जो भी कर रहे हैं, क्योंकि कहाँ जाएं, अपनी इतनी सारी एक्टिविटीज जो है वो किधर आप उसको चैनलाइज करेंगे. नाउ वी विल टॉक अबाउट वल्नरेबल चिल्ड्रन. वल्नरेबल चिल्ड्रन वो है जिनको बहुत सारा फिजिकल और मेंटल डिसेबिलिटीज है. उन लोगों के साथ होता है, आपने देखा होगा कि आपके घर में भाई बहन है जिनको मेंटल प्रॉब्लम्स हैं, या तो थोड़ा स्लो है, या चीजें समझ नहीं पाते हैं, या तो उन लोगों के साथ कुछ और साइकेट्रिक प्रॉब्लम है, कुछ फिजिकल हैंडीकैप है, तो वो लोग तो अब थेरेपीज भी नहीं जा पाते, स्पेशल स्कूल नहीं जा पाते, दवाइयाँ नहीं मिल रही हैं, तो आपसे ज़्यादा तो वो लोग सफ़र करते हैं. फिर घर में इकोनॉमिक हार्डशिप्स हो गए हैं, पेरेंट्स के, बहुत से पेरेंट्स के जॉब चले गए हैं, घर में पैसों की कमी आ गई है, फाइनेंसिस स्टेबल नहीं है, और अनफॉर्चुनेटली बहुत से बच्चे ऐसे भी हैं हमारे बीच जिन लोगों ने अपने नियर एंड डियर वंस को, लाइक ग्रैंड पेरेंट्स और अंकल और पेरेंट को, कोविड के कारण में दे हैव लॉस्ट देम टू कोविड. नाउ वी हैव टू अंडरस्टैंड WHO के बारे में. WHO इज वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो ये सारी चीज़ों के बारे में हमें बताता है. तो WHO का कहना है कि भाई देर आर 10-20% इन दिस चिल्ड्रन इन दिस वर्ल्ड जिनको मेंटल डिसऑर्डर होता है.
तो उन 10-20% में से आप जो आज यहाँ पे बहुत सारे अटेंड भी कर रहे हैं, हो सकता है आप में से भी किसी को कोई ना कोई मेंटल प्रॉब्लम हो। और WHO का एक और चीज़ का कहना है कि जितनी भी मेंटल इलनेस होती है वो 14 साल की एज तक स्टार्ट हो जाती है। सो यू ऑल आर एट द प्राइम, सो इफ देयर इज एन इलनेस इट इज अबाउट टाइम दैट इट विल कम आउट। आई एम नॉट स्केयरिंग यू बट आई एम जस्ट सेंसिटाइजिंग यू कि बी ओपन, बी अवेयर। Now we'll be talking about the first issue, that is scholastic backwardness. तो अब तो grade system हो गया है, A, B, C, D ऐसे grades होते हैं। तो children के जो grades हैं अभी तो teachers भी इतना नहीं पढ़ पाते हैं, तो grades में भी काफ़ी decline आ रहा है। अब हमें ये बताना ज़रूरी है कि भाई बच्चे पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, उनके grades ख़राब आ रहे हैं, बट ये क्या उनकी गलती है? आप लोगों ने class में अच्छा नहीं किया तो आप गलत हो क्या? नहीं हो ना। Learning is a very multi-dynamic process. Learning depends on learning style, learning material. Ma'am? Yes? Sorry to disturb, but you can disable the annotation option from the drop-down menu because it must be disturbing you. Yeah, it is. So like from where can I do it? Like the green bar, you're viewing from their view options. I can see the annotation, but I'm not able to stop it. How to stop the annotation? There must be a green bar that you are sharing your screen. Yeah, that is there. And I'm clicking on the annotate. So I can see mouse, select, text, draw, stamp, spotlight, eraser, format, undo, redo, clear, save. Okay. Disable attendee annotation. Should I do this? Yes, ma'am. That's what. Okay. Yeah. All children are so bored. They're doing something or the other. That's okay. You're taking away their evening now, so they have to take revenge. I'll tell you about it. Why are they doing it? So we'll get back on the. My voice and everything is stable, right? Yes, ma'am. All right, good. So now I'll ask all the children who are there, ki like aap logo ke grades agar kam aate hain, aap logo ko teacher daantti hai ki grades bahut kharab hai, ghar wale bolte tum to nalayak ho, padhte nahi ho, tumhe kuch nahi aata hai, tumhari maths kharab hai, tumhara english kharab hai, to ye kya aapki galti hai? Main manti hu aapki galti nahi hai. Mera manna hai ki bhai learning is an art, learning is a style. It depends hum kaise aapko sikhate hain. लर्निंग मटेरियल क्या है आपका? देन सेकंड, आई कैन नॉट मूव माय स्लाइड. जस्ट अ सेकंड. हेलो. या इट्स ओके, इट्स वर्किंग नाउ. ओके, सो देयर इज ये so learning depends on the style, material, methods, environment, and there is a huge role of parents, teachers and peers in it. So learning is not an individual thing. Ab hum baat dekhenge ki bhai scholastic backwardness kyu ho rahi hai, is it only because of covid aur ye pehle se bhi thi? Dekhiye bahut sari cheeze hoti hain jiske karan scholastic backwardness hoti hai. There is low intellect, there are learning disabilities, childhood disorders hote hain bahut sare, then family or school or social environment pe bhi ye sab cheeze bahut depend karti hain. Now first we'll start ki bhai sabse zyada problem bachcho ke sath kya hoti hai. Kuch bacche hote hain jinka IQ hi kam hota hai, like they don't have a very bright intelligence, they are a little bit slow. Mild to moderate IQ wale jo bacche hote hain, they to even go in normal schools but unke grades hamesha kam rehte hain. बट जिनको मॉडरेट सिवियर लेवल का मेंटल रिटार्डेशन होता है वो लोग स्पेशल स्कूल्स जाते हैं. कोविड के टाइम पे मैं बहुत से बच्चे हमारे यहाँ आते हैं जिनके घर में स्पेशल बच्चे हैं जिनका आईक्यू कम है, एंड उन लोगों को कंट्रोल करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है. इट्स अ वेरी बिग चैलेंज फॉर द पेरेंट्स एज वेल एंड फॉर देयर सिबलिंग्स. क्या होता है अगर घर में एक बच्चे को मेंटल रिटार्डेशन है तो दूसरा बच्चा बहुत सफर करता है क्योंकि पेरेंट्स का सारा ध्यान तो उस बच्चे पे चला जाता है जिसको इतनी ज्यादा नीड्स हैं. तो कोविड के टाइम पे तो स्पेशली ये हो रहा है, तो इन बच्चों में आपस में झगड़ा बहुत बढ़ता है, लड़ाई बहुत बढ़ती है. द बोथ द चिल्ड्रन दे कांट हैंडल देयर एंजाइटी, देयर इश्यूज,
एंड इट इज क्रिएटिंग अ रकस इन द होम. तो हम इन बच्चों के लिए सलाह देते हैं, अगर जो पेरेंट्स हैं हमारे साथ उनके लिए, कि यू फॉर्म अ रूटीन फॉर दीज चिल्ड्रन. बिकॉज इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी बहुत से ऐसे बच्चों में भी होती है जिनको जेनेटिक डिसऑर्डर्स होते हैं, जैसे डाउन सिंड्रोम है, थैलेसीमिया में भी बहुत से बच्चों में इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी देखी गई है, फ्रजाइल एक्स है, गॉशर सिंड्रोम है. एंड देन लॉट ऑफ चिल्ड्रन दे हैव इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी बिकॉज ऑफ पेरीनेटल फैक्टर्स, कि भाई मदर की प्रेगनेंसी के टाइम पे कोई दिक्कत हुई हो, डिलीवरी के टाइम पे कोई प्रॉब्लम हो, लो बर्थ वेट बेबी हो, बार बार क्रॉनिक इलनेस होती हो बच्चे को, तो बहुत सी चीज़ों से बच्चों का आई क्यू कम हो जाता है. और ऐसे बच्चों को मैनेज आप घर में करना बहुत डिफिकल्ट है, बट आप क्या कर सकते हैं, रूटीन थोड़ा उनके लिए अलग से सेट करें. यू गिव देम अ प्रॉपर स्पेस कि ये भाई आपके एक्टिविटी एरिया है. यू गिव देम कलर्स, यू गिव देम स्टिमुलेटरी वीडियोज, जिससे उनका एक टाइम स्केड्यूल बना रहे. देन वील कम ऑन COVID-19 एंड लर्निंग डिसेबिलिटीज. सी, लर्निंग डिसेबिलिटीज जो हैं वो कोरोना के पहले भी थी. ऐसा नहीं है कि कोरोना हो गया तो ये सारी प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई हैं. मुझे मालूम लगता है बहुत सारे बच्चों ने ये वाली मूवी देखी होगी, तारे ज़मीन पर. सो तारे ज़मीन पर एंड कर्टसी आमिर खान, दे हैव क्रिएटेड बेसिकली अ रेवोल्यूशन फॉर लॉट ऑफ पेरेंट्स. SLDs इतनी सारी होती हैं एंड लॉट ऑफ अस हैव देम, और वो जिंदगी भर हमारे साथ रहती हैं. इवन एज एन एडल्ट वी सफर फ्रॉम SLDs. सो SLDs से होता क्या है, हमारे ग्रेड धीरे धीरे ख़राब होने लगते हैं, हमारी लाइफ ख़राब होने लगती है. वी हैव टू अंडरस्टैंड वॉट इज स्पेशल लर्निंग डिसेबिलिटी. तो स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी तीन टाइप की होती है, रीडिंग, राइटिंग एंड मैथमेटिक्स. जो हमने तारे वाली मूवी देखी थी, सो इट इट टॉक्ड अबाउट डिसलेक्सिया. सो डिसलेक्सिया बेसिकली होता क्या है, आपने देखा होगा, लाइक देयर आर सम चिल्ड्रन इन योर क्लास, व्हेन दे आर आस्क्ड कि चलो नाउ यू रीड अलाउड, नाउ यू स्पीक अप अ वर्ड, और यू रीड अ पैरा लाउडली, तो दे कैन नॉट डू इट, द वर्ड्स डोंट मेक सेंस टू देम. एंड एग्जैक्टली समथिंग लाइक दिस हैपेंस, दे आर वेरी इनएक्यूरेट, दे आर वेरी स्लो, दे आर वेरी एफर्टफुल. They cannot read aloud, and they, sometimes they mispronounce words. They can't even understand what they just read. So, like a teacher asks, "Ki beta, ye padke batao." So probably he'll try, he and she will try to read it out. But when it comes to comprehension, it becomes a very big challenge for them. उन लोगों को ऐसा होता है कि sometimes they don't, they can't use the sense of pronunciations or annotations. For example, कि अगर एक comma है, तो I have to take a pause, right? बट नो, दीज चिल्ड्रन कांट मेक इट. वो एक टोन में एक रोबोट की तरह पढ़ देंगे, या तो बहुत ही फ्रिजल करके धीरे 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 पढ़ेंगे. सो दे हैव अ प्रॉब्लम इन रीडिंग. देन उसमें लाइफ में आके क्या होता है, वो कभी घर वाले बोलते हैं कि चलो अब तो कोरोना का टाइम है, न्यूज़पेपर पढ़ो, घर में है नॉवेल्स पढ़ो, बुक्स पढ़ो, पर बच्चे पढ़ ही नहीं पाते हैं. उनको समझ आएगा, वो पढ़ पाएंगे तो वो पढ़ेंगे ना. इससे रिजल्ट में क्या होता है, लाइफ लॉन्ग उनके वोकैबुलरी कम होती है, उनका नॉलेज कम होने लगता है. तो कोविड के टाइम पे हम एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं. तो ये सब चीज़ें हैं जो पेरेंट्स पिक कर सकते हैं, बच्चे अपने आप में पिक कर सकते हैं, और अपने घर वालों को भी इसके बारे में बता सकते हैं. देन वील टॉक अबाउट स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी अबाउट राइटिंग. आप में से बहुत से ऐसे होंगे ना जिनके स्कूल में ऐसा होता होगा, स्कूल को तीनों जगह अलग अलग स्पेलिंग है, स्कूल, शूल, स्कूल. आई नो, बट कुछ समझ ही नहीं आता है कि ये क्या, ऐसा क्यों लिख देते हैं. देन जो ये वर्ड्स आप देखोगे ना, जे और के, ये उल्टा हो जाएगा. दे डोंट डू इट ऑन पर्पज की बिकॉज दे आर लेजी. लोग क्या बोलते हैं, मक्का है ना, पढ़ता नहीं है, ध्यान नहीं देता, इसलिए ऐसा होता है. बट इट इज़ नॉट बिकॉज ऑफ दैट. द वर्ड्स समटाइम्स डजेंट मेक सेंस टू देम. उनकी बहुत ज़्यादा पुअर स्पेलिंग्स होती है, देर आर ग्रामर बहुत ख़राब होता है, बड़े बड़े पैराग्राफ्स ये नहीं लिख पाते हैं. दे इवन अवॉइड डूइंग देयर होमवर्क. अगर ऐसे राइटिंग है, आप लोगों को आजकल आर्टिकल राइटिंग मिलता है, सो दे आर नॉट एबल टू राइट इट एट ऑल. छोटे छोटे सेंटेंसेस में भले ही उनको प्रॉब्लम नहीं होगा, बट अ बिग पैरा, इट बिकम्स अ वेरी बिग चैलेंज फॉर देम. नाउ वील टॉक अबाउट स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी इन मैथमेटिक्स. सो मैथमेटिक्स इज समथिंग विच हॉन्ट अ लॉट ऑफ पीपल. अब तो नया सब रूल आ गया है एजुकेशन सिस्टम में, बट टेंथ तक तो ऐसा था, मैथ्स अच्छा है तो इंजीनियर बन जाओ, मैथ्स खराब है तो यू कैन वेरी वेल गो फॉर बिकमिंग अ डॉक्टर. सो मैथमेटिक्स में आई एम नॉट सेइंग कि डॉक्टर्स का मैथ्स खराब होता है, बट स्टिल लोग प्रेफर करते हैं अपना सब्जेक्ट वैसे कि जहाँ पे मैथ्स से कम पाला पड़े.
सो एंड अ लॉट ऑफ देम सफरिंग फ्रॉम स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटीज. आपने देखा होगा घर में जो पेरेंट्स होते हैं ना, एकदम हिंदी में पहाड़े बोल देंगे फटाफट, मन में कैलकुलेशन कर लेंगे. कुछ बच्चे होते हैं मतलब 1 2 3 फिंगर पे ही उनका काम चलता रहता है, 4 5 6 ऐसे करके. दिस फिंगर काउंटिंग थिंग इज SLD. अ लॉट ऑफ यू माइट नॉट बी रिमेम्बरिंग टेबल्स. बहुत से बच्चे टेबल्स याद ही नहीं कर पाते हैं. बच्चे क्या बड़े हो जाते हैं, एडल्ट हो जाते हैं, दे स्टिल कांट रिमेमराइज द टेबल. नंबर का सेंस नहीं होता है, वर्ड प्रॉब्लम्स समझ ही नहीं आती हैं. वर्ड अलग समझ आएगा, मैथ्स अलग समझ आएगा, बट व्हेन यू हैव वर्ड प्रॉब्लम्स, यूनिटरी मेथड्स होते हैं, दे जस्ट गो बिजार. दे आर लाइक व्हाट इज हैपनिंग, दे आर नॉट एबल टू मेक एनी सेंस आउट ऑफ इट. दे डू अ वेरी केयरलेस मिस्टेक्स. रिपोर्ट कार्ड में हमेशा आएगा केयरलेस मिस्टेक, कॉपी गलत कर दिया, नंबर उल्टा लिख दिया. दे कांट इवन रिकॉल देयर प्रीवियस डे और मंथ. दे कांट अंडरस्टैंड वेयर टू पुट द डेसिमल और वेयर टू पुट द जीरो. दे कांट अंडरस्टैंड वर्ड प्रॉब्लम्स. फिर आगे जाके क्या होता है ना, दे हैव डिफिकल्टी इन यूजिंग मनी, टेलिंग टाइम, यूजिंग कैलकुलेटर. बहुत से लोग तो कैलकुलेटर चला ही नहीं पाते हैं, इवन एडल्ट. बहुत लोगों को पैसे हैंडल करने में, बड़ा अमाउंट हैंडल करने में, चेक अप अगर होटल में आए हैं कि भाई कितना टिप देना है, वो नहीं डिसाइड कर पाएंगे. कितना सब लोग साथ में खाना खाने गए हैं तो कितना पैसा स्प्लिट होना है सब लोगों में, वो डिसाइड नहीं कर पाएंगे. सो SLD स्टिक्स विथ यू फॉर एवर. बट एक और पॉइंट मैं आपको बताऊंगी, मैथ एंजाइटी. सो मैथ एंजाइटी इज समथिंग कि चलो 10th तक तो सबको पढ़ना ही था मैथ्स, उसके बाद तो ऑप्शन बच जाता है. बट मैथ एंजाइटी इज अ रियल बिग थिंग. जैसे ही नंबर्स दिखते हैं ना, आपका दिमाग एकदम शट हो जाता है. नंबर्स आया ना तो सब चीज़ें गोल होने लगती हैं, सब दिमाग कन्फ्यूज हो जाता है. बहुत सारा कन्फ्यूजन आएगा, डर बैठेगा, घबराहट होने लगेगी. फिर आप कॉन्फिडेंस ही लूज कर देते हो क्योंकि आप कोई भी काम कर पाओगे. ऐसे लोगों को जब मोस्टली स्टूडेंट्स जब वो फिजिक्स भी लेते हैं, उनको फिजिक्स में भी ये बहुत प्रॉब्लम आता है. नाउ ये इट इज जस्ट अ पिक्चर डिपिक्टिंग अ लॉट ऑफ फेमस पीपल. दिस इज एल्बर्ट आइंस्टाइन. नाउ दिस इज अभिषेक बच्चन. दिस इज मोनालिसा. मोनालिसा डिडंट हैव ऑब्वियसली. The painter Picasso had it. Then a lot of famous personalities, Winston Churchill is there, all of them had some or the other kind of learning disability. Obviously, Einstein didn't have a learning disability for maths. He had it for reading. Then we'll talk about ADHD. So you can see this girl like twirling around. So basically, what is ADHD? It's that hyper inattentive child you see. एक जो बच्चा ऐसा लगता है कि इसमें मोटर फिट है, लाइक ही कांट सिट. किसी के भी घर ले जाना भी मे बी इट्स सच अ न्यूसेंस. मम्मी पापा लेके नहीं जाते हैं ऐसे बच्चों को किसी के बाहर, या घर गेस्ट इन्वाइट ही नहीं करते हैं कि उनका बच्चा बहुत भागता है. शादियों में आपने देखा होगा स्टेज पे रहते हैं कुछ दो चार बच्चे कूदते रहते हैं वहाँ पे दूल्हा दुल्हन के सामने. और इफ इट्स ए पार्टी लाइक दे आर रनिंग अराउंड फॉर नो रीजन. सो ADHD इज वेरी वेरी कॉमन. And COVID-19 makes it even tougher for them. So imagine you are stuck at home, lockdown hai, you can't go out. You have a child who is all motored up. He has so much energy, but he or she can't do anything. Like they have to channelize their energy in some way or the other. So now I'll help you to identify these children. Ki jinko ADHD hai, aap unko identify kaise karoge? ADHD में ना तीन चीजें होती है. इनअटेंशन होता है जो एक सेपरेट चीज है, और हाइपर एक्टिविटी और इम्पल्सिविटी भी होती है. हमारे साथ में जो एडल्ट्स भी जुड़े हुए हैं इस वेबिनार के अंदर, आई वुड लाइक टू टेल देम ADHD एडल्ट्स में भी होता है, बट इनअटेंशन का कंपोनेंट लाइफ लॉन्ग रहता है. हाइपर एक्टिविटी इम्पल्सिटी विथ टाइम कम होने लगता है. बहुत से बच्चे हैं जो बहुत केयरलेस मिस्टेक्स करते हैं स्कूल में. दे आर नॉट एबल टू सस्टेन अटेंशन. उन लोगों में इतना प्रॉब्लम होता है अटेंशन का कि बॉल भी आएगा तो कैच नहीं कर पाते हैं. एक ग्रुप प्ले नहीं, मतलब ग्रुप एक्टिविटी, ग्रुप गेम्स नहीं कर पाते हैं, कोऑर्डिनेशन नहीं बन पाता है. देन दे डोंट इवन लिसन. मम्मी पापा कुछ कहेंगे सो दे हैव देयर माइंड समवेयर एल्स. दे विल रन, दे विल नॉट इवन लिसन टू देम. दे डोंट फॉलो इंस्ट्रक्शंस. अगर आज वेबिनार हुआ, सुबह टीचर ने बोला कि ये होमवर्क है, ये फिनिश करना है, मम्मी ने बोल दिया कि बेटा ये काम है तुमको ये करना है, बट दे विल नॉट डू इट. इट्स नॉट बिकॉज दे आर लेजी, बिकॉज देयर अटेंशन डजंट स्टे एट वन प्लेस. इवन इफ दे ट्राई, दे आर नॉट एबल टू डू इट. दे हैव डिफिकल्टी इन ऑर्गेनाइजिंग टास्क एंड एक्टिविटीज.
इफ यू विल गो टू देयर रूम और इवन इफ यू चेक आउट देयर कबर्ड, इट्स अ कंप्लीट मेस. ऐसा लगेगा हेल ब्रोक ओवर देम, देयर इज केओस एवरीवेयर, बुक्स का कोई ठिकाना नहीं है, बैग्स अनऑर्गेनाइज्ड होंगे, अलमीरा में पूरे कपड़े बिखरे हुए होंगे. Then even they lose things very often. Thankfully, अब तो school बंद है, वरना these are the children जो every day they'll go, they'll be like, mama, आज तो pen गया, आज rubber गया, आज pencil घुमा के आया हूँ. घर के बाहर भी जाएंगे, जहाँ जो चीज़ जहाँ से उठाई वहीं पे छोड़ देंगे. They don't have sense of organization. बात कर रहे हो आप, जैसे अभी मैं आप लोगों से बात कर रही हूँ, आप में से बहुत से बच्चे ऐसे थे जब मैंने स्क्रीन खोला एक जगह नहीं बैठ पा रहा था, कोई कोई यहाँ भाग रहा है, कोई वहाँ भाग रहा है, कोई इधर देख रहा है, देर ऑलवेज डिस्ट्रैक्टेड, कोई स्क्रिबल कर रहा है. सो दीज आर द चिल्ड्रन हु हैव अ वेरी हार्ड टाइम मेंटेनिंग अटेंशन, दे आर वेरी फॉरगेटफुल इन डेली एक्टिविटीज. नाउ देर आर अदर सिम्टम्स अबाउट हाइपर एक्टिविटी जो ADHD के बच्चों में होती है. सो वॉट आई इनिशियली टोल्ड यू अबाउट बींग मोटर्ड अप, दे विल बी रनिंग, स्क्रीमिंग, क्लाइंबिंग, दे विल टॉक एक्सेसिवली, दे विल नॉट इवन वेट फॉर देयर टर्न, दे ऑफन इंटरप्ट्स और इंट्रूड्स अदर. लाइक वो इतने ज्यादा इम्पेशेंट होते हैं, इफ दे हैव टू स्टैंड इन अ क्यू दे कांट, इट्स लाइक द मोस्ट बोरिंग थिंग फॉर देम इन द वर्ल्ड. इफ दे हैव टू वेट फॉर समथिंग, इफ टीचर इज सेइंग सम सर्टेन थिंग्स, इफ टीचर इज आस्किंग अ क्वेश्चन, दे विल आंसर इट आउट, ब्लर्ट इट आउट इवन बिफोर इट्स कंप्लीटेड. ये लोग, बट एक चीज इन लोगों में बहुत मजेदार सी होती है, दैट इज वीडियो गेम्स. बहुत से पेरेंट्स आते हैं हमारे यहाँ, कहते हैं मैम आप बोलते हैं ADHD हमारे बच्चे को ध्यान नहीं लगता है, वीडियो गेम तो बड़े अच्छे से खेल लेते हैं ये. तो वीडियो गेम ये लोग इसलिए खेल पाते हैं क्योंकि वीडियो गेम खेलने से ना इनको मजा आता है. मजा आता है का मतलब है बॉडी में हैप्पी हार्मोन रिलीज होता है, सॉरी माइंड में, जिसको हम डोपामाइन कहते हैं. तो जब ये हैप्पी हार्मोन रिलीज होता है तो आप जो टास्क करते हो उसको आप इंजॉय करते हो और डोपामाइन निकलता है, हैप्पी हार्मोन का लेवल बढ़ता है, तो आपका अटेंशन बढ़ने लगता है. बट ऑल अदर एक्टिविटीज लाइक रीडिंग अ बुक, राइटिंग अ केस हिस्ट्री और राइटिंग अ नॉवल और रीडिंग अ नॉवल विच डजंट मेक देम अ लॉट हैप्पी, वो उस पर अटेंशन नहीं सस्टेन कर पाएंगे अपना. नाउ COVID-19 एंड बिहेवियर डिसऑर्डर्स के बारे में हम बात करेंगे. आप लोगों ने देखा होगा जो पेरेंट्स हैं यहाँ पे और जो बाकी यूट्यूब के थ्रू हम लोगों को देख रहे हैं, दे मस्ट बी हैविंग अ चाइल्ड हु इज लाइक दिस अनोइंग और लाइक दिस इरिटेबल, ऑलवेज एंग्री, रिजेंटफुल. तो वी हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट मेक दीज चिल्ड्रन सो एंग्री. सो वी आई विल हेल्प यू आइडेंटिफाई. सो देर आर टू काइंड ऑफ डिसऑर्डर्स. फर्स्ट इज अपोजिशनल डिफाइंड डिसऑर्डर. तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि दे आर वेरी एंग्री, चिड़चिड़े से बोलते ना, वो तो बहुत ही चिड़चिड़ा बच्चा है, उनके घर जाने का भी देयर इज नो सेंस, ही इज ऑलवेज इरिटेबल, ऑलवेज एंग्री, हर बात पे टेंपर लूज करते हैं. कुछ बच्चे आपने देखे होंगे छोटे छोटे से होते हैं, घर में आते हैं, मम्मा ने कोई बात नहीं सुनी, सर पटकेंगे दीवारों से, अपना कपड़े निकाल देंगे, पाँव पटकेंगे, चिड़चिड़ाएंगे बहुत ज्यादा, बहुत जल्दी उनको बुरा लग जाएगा, बहुत जल्दी गुस्सा हो जाएंगे. समटाइम्स दे आर वेरी आर्ग्यूमेंटेटिव एज वेल, कि घर में मम्मी ने बोला ऐसा करो, या किसी के घर पे भी गए, कोई अंकल आंटी दीदी ने बोला ऐसा करो, तो उनसे भी बदतमीजी कर जाएंगे, चुप रहो आप, हमें आपकी बात नहीं सुननी है. दे जस्ट डोंट रिस्पेक्ट, दे डोंट हैव दैट रिस्पेक्ट वाला बार, दे ऑलवेज अनॉय पीपल. गलती खुद करेंगे बट अपना ब्लेम भी दूसरों पर डाल देंगे. काफी बदले की भावना से ये लोग काम करते हैं. सो imagine in COVID and this lockdown you have to live with the child like this who has ODD, who has these symptoms. So how parents are struggling and suffering. Now hum baat karenge dusra disorder behavior ke bare mein, conduct disorder ke bare mein. So conduct disorder na, ye jo bacche yahan pe sun rahe hain videos unke liye bahut important hai. aap logon ne ye jo dikh raha hai na, ye jo gol gol ghuma tha abhi, this is a big guy and that's a small boy. स्कूल जाते हो तो अपन बुली कहते हैं ना, स्पेशली लड़कों में बहुत बुलीज होते हैं. छोटा लड़का होगा, छोटा दुबला पतला सा, तो जो बड़ा क्लास का डूड सा लड़का होगा, ही लाइक थ्रेटन, ये तो क्या लेके आया टिफिन में, व्हाट आर यू डूइंग. सो दीज पीपल आर ऑफन कॉल्ड एज बुलीज, दूसरों को मजाक उड़ाना, पिकिंग अप ऑन लाइक स्मॉल, मतलब टाइनी पीपल. दीज पीपल हैव अ सर्टेन वे, दे आर वेरी अग्रेसिव. कुछ बच्चे आपने देखा होगा, एनिमल्स होते हैं, फॉर एग्जाम्पल डॉग है, उसकी पूछ पे फटाके लगा देंगे. देयर वाज दिस वीडियो सर्फेसिंग रिसेंटली कि भाई मतलब एक जानवर को लिया, लेक में डाल दिया. देन देयर वाज अनदर थिंग, एनिमल था एलिफेंट के अंदर, मतलब एक प्रेग्नेंट एलिफेंट थी, उसको पटाखे खिला दिए. सो दीज आर द सिम्टम्स ऑफ कंडक्ट डिसऑर्डर.
तो आप देखो हमारी सोसाइटी में कितने प्रेवलेंट हैं. हम लोग बोलते हैं दे आर पीपल आर सो क्रूएल, पीपल आर सो क्रूएल, ह्यूमैनिटी खत्म हो गया. इट इज़ नॉट ह्यूमैनिटी, इट इज़ अ मेंटल प्रॉब्लम. योर चाइल्ड हैज़ अ कंडक्ट डिसऑर्डर. अब लॉकडाउन है, कोरोना चल रहा है, बोर हो रहे हैं, कहीं तो निकलेगा ना ये सब. तो ऐसा काम कर लिया उन्होंने जाके, झगड़ा करना, कोई भी आएगा झगड़ेंगे लोगों से. वेपन्स का भी यूज़ करते हैं, वेपन्स का एज इन अपने पास में घर में कोई ना कोई ऐसी चीज़ें, कोई शार्प इंस्ट्रूमेंट रख लेना, कोई इस टाइप के खिलौने भी उन्हें पसंद आएंगे जो बहुत ज़्यादा वायलेंट से होंगे. दे आर एक्चुअली फिजिकली क्रूअल टू पीपल, एनिमल्स, दे पुट थिंग्स ऑन फायर, प्रॉपर्टीज डिस्ट्रॉय करते होंगे. मैनी ऑफ यू मस्ट बी देयर जो स्कूल में जाके चेयर तोड़ते हैं, कांच फोड़ देते हैं, बम जलाते हैं दिवाली के टाइम पे, झूठ बोलते हैं, चीजें चुरा लेते हैं, दूसरों का टिफिन चुराते हैं, पैसे चुराते हैं, घर से भाग जाते हैं, स्कूल से भाग जाते हैं. दीज ऑल सिम्टम्स, हम जिसको कहते हैं ना इट्स अ नॉटी चाइल्ड, नॉटी बच्चा है, ये नॉटी नहीं है, दे हैव अ सीरियस इशू व्हिच नीड्स टू बी डेल्ट विद. सो ये जो बच्चे हैं, हमने बात की अभी अपोजिशन डिफाइंड के और कंडक्ट डिसऑर्डर के, व्हेन दे आर एट होम दे आर क्रिएटिंग अ लॉट ऑफ रकस. आपने घर पे रह के उनको आइडेंटिफाई करिए, उनको अगर नहीं ठीक होते हैं उनको साइकाइट्रिस्ट, उनको काउंसलर्स को दिखाइए. बट आपको इन लोगों के साथ एक चीज करना पड़ेगा, दैट इज सेटिंग लिमिट्स. ये बच्चे शुरू से थोड़े अमिनेबल होते हैं, आगे जाके तो ये लॉस्ट केस बन जाते हैं. स्पेशली कंडक्ट डिसऑर्डर चिल्ड्रन, जिनमें आगे जाके एंटी सोशल पर्सनैलिटी ट्रेट्स बनते हैं, एंड देयर इज अ वेरी हाई चांस दे कैन बिकम रियल क्रिमिनल्स लेटर इन देयर लाइफ. सो कोविड एंड कोरोना गिव एन अपॉर्चुनिटी इन बच्चों को आइडेंटिफाई करने के लिए, तो प्लीज इन बच्चों को आइडेंटिफाई करिए अपने घर में. देन हम बात करेंगे मूड डिसऑर्डर की. सो मूड डिसऑर्डर में हम सबसे पहले बात करेंगे एंजाइटी डिसऑर्डर की. तो आप लोगों ने सुना होगा बहुत से बच्चे होते हैं कि भाई ये तो बहुत ही परफेक्ट सा है, बहुत सेंसिटिव सा है, इसको तो कुछ भी बात बोलो जरा में बुरा लग जाता है, हर काम अच्छे से चाहिए. सो दिस चिल्ड्रन हैव ओसीडी पर से, दे हैव एंजाइटी डिसऑर्डर. उनको हमेशा डर होता है कि यार मेरा नेगेटिव सेल्फ इमेज तो नहीं बनेगी, हमेशा रीअश्योरेंस चाहिए होता है. सो जैसे कि अगर एग्जाम है या तो कुछ स्टेज पे बोलना है तो इतना ज़्यादा घबराए हुए होंगे, कोई काम करेंगे मैंने अच्छा किया कि नहीं किया मम्मी, अपनी फ्रेंड से बार बार पूछेंगे वॉज आई गुड वॉज आई नॉट गुड, ठीक हुआ है कि नहीं. तो वो अपनी इनसिक्योरिटीज को ओवरकम करने के लिए चीज़ों को परफेक्ट करने की कोशिश करेंगे. उनको हमेशा नेगेटिव थिंकिंग रहती है कि कुछ गलत हो जाएगा, कुछ बुरा हो जाएगा. दे आर वेरी इरिटेबल एट टाइम्स, नींद भी ढंग से नहीं आती है. और अभी कोविड के टाइम पे इन बच्चों की तो बैंड बजी हुई है लिटरली, लाइक इतनी ज़्यादा एंजाइटी है इन लोगों के अंदर, एंड दिस कोविड फियर इज कॉजिंग सो मच ट्रबल इन देम. देन दीज चिल्ड्रन ऑल्सो सफर फ्रॉम फिजिकल सिम्टम्स लाइक हेड एक्स, टेंशन, GI problems, heart palpitations, muscle tensions, a lot of thing is happening with them. बहुत से बच्चे होते हैं ना जो बोलते हैं कि मम्मा बहुत सर दुख रहा है, पेट दुख रहा है. तो उनका ये सर दर्द, पेट दर्द पेट के इन्फेक्शन या हेडेक के कारण नहीं है. आपने डॉक्टर को दिखा लिया, आँख वाले पेट के डॉक्टर को दिखा लिया, कुछ नहीं है, बट तब भी वो ये प्रॉब्लम बता रहे हैं. एंड कोविड के टाइम पे हम ऐसे बहुत से बच्चों से मिलते हैं आजकल जिनको ये फिजिकल सिम्टम्स एंजाइटी के बहुत बढ़ते जा रहे हैं. दे आर सफोकेटेड, दे आर सराउंडेड बाय नेगेटिव थिंकिंग कि सब लोग मास्क पहने हुए हैं, इतना अनसर्टेनिटीज हो गया है, नींद नहीं आती है प्रॉपर इन बच्चों को, पेट में दर्द, हार्ट चेस्ट में पेन, बहुत ज़्यादा फिजिकल सिम्टम्स के साथ बच्चे आजकल प्रेजेंट होने लगे हैं. नाउ देयर इज़ वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग इज अबाउट ओसीडी एंड कोविड. अभी कुछ दिन की ही बात है, एक आई थिंक 12-15 साल का लड़का था. सो ही केम टू, मतलब आई थिंक 15 ईयर्स का ही था वो. तो वो आया, सफ़ेद हाथ थे यहाँ तक. तो उसके एक फ्रेंड ने उसको हक कर लिया था. तो उसने कहा क्या तुमने मुझे सोशल डिस्टेंसिंग ब्रेक कर दिया है, तुमने मुझे छू भी लिया है. ही वेंट सो क्रेजी, ही स्टार्टेड वॉशिंग हिज इंटायर हाउस हिमसेल्फ. दिन में 50-60 बार हाथ धोता गया, धोता गया, धोता गया, टू एन एक्सटेंट उसके पूरे हाथ सफ़ेद पड़ गए थे. तो मतलब ऐसे हाल हैं कि ओसीडी का जो डेवलपमेंट है वो कोविड के टाइम पे बहुत ज़्यादा दिख रहा है, नॉट ओनली इन चिल्ड्रन बट इन एडल्ट्स एज वेल. ओ सी डी में क्या है, एक्सेसिव फियर ऑफ जर्म्स, कंटेमिनेशन. ये लोग नॉर्मली, इनको हर चीज़ में बहुत ज़्यादा गंदगी लगना, सफाई चाहिए, हर चीज़ परफेक्ट चाहिए.
नॉर्मल कंडीशंस में भी होता है, बट अब तो कोविड के टाइम पे जहाँ पे आपको गवर्नमेंट बोल रहा है 20 सेकंड हाथ धोने के लिए, ऐसे में तो ये लोग मतलब 15-15, 20-20 मिनट तक हाथ धोते रहते हैं, जिनमें 50-60 बार हाथ धोते हैं, मतलब घर वाले परेशान हो जाते हैं, 3-3 टंकियाँ लग जाती हैं। नाउ दीज चिल्ड्रन हैव लॉट ऑफ अदर इश्यूज, आर वेरी स्टबर्न, बहुत इरिटेबल भी हो जाते हैं ये लोग, काउंटिंग रिचुअल्स हैं, चेकिंग रिचुअल्स हैं, रिपीट करते हैं, ये सब बहुत ज्यादा कंपल्सिव बिहेवियर भी इन लोगों के अंदर स्टार्ट हो जाता है। नाउ जैसे कि अभी कोविड खत्म, सॉरी कोविड तो खत्म नहीं होने वाला है, बट जैसे लॉकडाउन अब मेजॉरिटी जगह खत्म हो गया है, पेरेंट्स काफी लोगों के जो है अभी तक घर में थे, उनका कुछ लोगों का वर्क फ्रॉम होम चालू है, बट अब कुछ लोग अपने जॉब्स में जाने लगे हैं, तो एक नई प्रॉब्लम बच्चों में आ रही है जिसको हम कहते हैं सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर। अभी क्या होना होता है इनमें कि उनके जो अटैचमेंट फिगर है, जैसे कि पेरेंट्स हो गए या चाचा काका जो भी रहते हैं घर में, उनको इस बात का डर है कि मेरे मम्मी पापा घर से बाहर जाएंगे, सो प्रॉबेबली समथिंग रॉन्ग विल हैपन विद देम, और समथिंग रॉन्ग विल हैपन विद मी इफ आई एम नॉट विद देम, प्रॉबेबली उनको कोरोना हो जाएगा, एडमिट हो जाएंगे, डेथ हो जाएगी, या तो मैं उनके साथ नहीं रहूंगा तो मुझे कुछ हो जाएगा, हु विल प्रोटेक्ट मी। तो ये बच्चों का बिहेवियर चेंज होने लगता है, दे हैव स्टार्टेड बिकमिंग वेरी क्लिंगी, मम्मी पापा से इंसिस्ट करते हैं नहीं हमें आपके पास ही सोना है, मम्मी पापा ने अगर बोला बेटा हमें ऑफिस जाना, सो दे विल क्राई, दे विल बी लाइक नो समथिंग विल हैपन, उनको रात रात भर डरावने सपने आते हैं, उनकी तबीयत खराब होने लगती है, मतलब ये सोच के भी मम्मी पापा काम पे जाएंगे और कुछ हो जाएगा, तो दे हैव दिस नोशिया, स्टमक एक, वो सच में बीमार होने लगते हैं उस स्ट्रेस और उस एंजाइटी के चक्कर में। तो अब लॉकडाउन जैसे खत्म हो गया है, लोग बाहर घर से बाहर जाने लगे हैं, अगर आपको अपने बच्चों में ये सिम्टम्स देखने को मिलते हैं जहाँ पे बच्चे आपको बिल्कुल ही अवॉइड, मतलब बहुत ज्यादा क्लिंगी हो गए हैं, आपके साथ सो रहे हैं, जिद कर रहे हैं, रो रहे हैं, घबरा रहे हैं, सो प्लीज पे अटेंशन टू देयर सिम्टम्स, दीज चिल्ड्रन आर नॉट जस्ट फेकिंग इट कि उनको मन नहीं कर रहा है, देर एक्चुअली सफरिंग फ्रॉम रियल एंजाइटी। नाउ हम बात करेंगे कोविड डिप्रेशन एंड सुसाइड के ऊपर, पहले तो हम बात करेंगे डिप्रेशन के ऊपर। बच्चों में लोगों का मानना है कि भाई डिप्रेशन की क्या बात है, बच्चों में थोड़ी ना डिप्रेशन होता है, मेंटल प्रॉब्लम्स तो हमारे घर में हो ही नहीं सकती, मेंटल प्रॉब्लम्स तो पड़ोसी के यहाँ होंगी या तो दूसरी कंट्रीज में होंगी या तो फॉरेन कंट्रीज का ट्रेंड है। अब जैसे सुशांत सिंह राजपूत का आप केस ले लें, तो दुनिया में कोई मानने को रेडी नहीं है कि भाई मेंटल प्रॉब्लम भी हो सकती है, सबका तो यही मानना है कि मर्डर है, ये है, वो है, ठीक है अब वो जो भी हो, बट पीपल हैव दिस एटीट्यूड कि बच्चों में एक मेजर मूड प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती है, बट दैट इज नॉट एट ऑल ट्रू। मैंने आपको शुरू में भी बताया, WHO कहता है कि भाई 50% मेंटल प्रॉब्लम स्टार्ट्स बिफोर द एज ऑफ 14 एंड दे आर एज प्रिवलेंट एंड दे आर एज सीरियस एज इट कैन गेट। लोग बाग बात कर रहे हैं अभी एडोलेसेंट सुसाइड बढ़ता जा रहा है, एवरी डे वे हियर बच्चों में सुसाइड का रेशियो बढ़ गया है, डिप्रेस हो गए हैं, बहुत सी चीज़ें हैं जो अब सामने आने लगी हैं। बट देखिए डिप्रेशन को पहचानना ज़रूरी है, लोग तो हर चीज़ को डिप्रेशन समझने लगते हैं, मेंटली पूरा भी हो जाएगा तब भी डिप्रेशन, एंजाइटी होगा तो भी डिप्रेशन, डिप्रेशन को आप लोगों को समझना ज़रूरी है, अपने घर वालों को देखना ज़रूरी है। आप बहुत से बच्चे घर में हैं, आप अपने पेरेंट्स को देखिए, अगर आज आप यहाँ पे ये प्रेजेंटेशन देख के जा रहे हैं तो मैं आपको, you are like little soldiers now who will spread the message, who will try to identify and you will teach them ki okay mom, dad, uncle, auntie, you could have this, so I am teaching you something, spread it ahead. Now what is depression? To depression mein sabse pehle kya hota hai na, zaruri nahi hai aadmi sirf udaas rahe, chidchida bhi ho sakta hai, theek hai, kaam mein man nahi lagega, wo normally bhi bahut se logo ka nahi lagta hai, but जो चीज़ें पहले पसंद थी, फॉर एग्जाम्पल टीवी देखना पसंद था, दोस्तों से बात करना पसंद था, घूमना फिरना या कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो फन थी उसके लिए, अब उसमें मन नहीं लगता, एपेटाइट और वेट के चेंजेस हो जाएंगे, भूख बहुत कम हो जाएगी, वेट एकदम या तो चेंज हो जाएगा, कुछ बच्चों में क्या होता है वो बहुत ज़्यादा भी खाने लगते हैं, कुछ बहुत कम भी खाने लगते हैं, तो उससे क्या होता है वेट में चेंजेस आते हैं, नींद बहुत कम आती है, अगर लगती है तो सुबह उठ के बहुत जल्दी खुल भी जाएगी, सुबह उठ के बुरा लगेगा, सुबह उठ के एकदम से बहुत घबराहट होगी, ऐसा लगेगा ओ गॉड अब कुछ हो जाएगा हमको।
देन बहुत थकान सी, और ऐसा लगता है बिल्कुल ही एनर्जी नहीं है, जो ऐड नहीं आते हैं कि पूरा का पूरा सक आउट कर लिया था सन ने डिहाइड्रेशन के कारण, बिल्कुल लो एनर्जी जीरो वाला, ऐसी चीजें होती हैं इन बच्चों के साथ। देन फीलिंग ऑफ वर्थलेसनेस, अब तो कुछ है ही नहीं। कुछ बच्चों जब स्कूल जाते थे तो उनकी आइडेंटिटी थी, हाँ मैं स्कूल में स्पोर्ट्स खेलता हूँ, मैं स्कूल में भागता हूँ, मैं इतना कूल हूँ, तो दैट वॉज एन आइडेंटिटी। नाउ दे हैव स्टार्टेड डेवलपिंग कि आई एम नॉट यूज गुड फॉर नथिंग, अब तो सिर्फ अकेडमिक्स ही है, मैं घर में थोड़ी ना फुटबॉल खेल के दिखाऊंगा या क्रिकेट खेल के दिखा सकूंगा सब लोगों को कि वो मेरी आइडेंटिटी थी। तो चिल्ड्रन हैव स्टार्टेड फीलिंग वर्थलेस कि आई एम जस्ट गुड फॉर नथिंग। देन दे आर हैविंग थॉट्स ऑफ डेथ, देन दे आर हैविंग सुसाइड आइडियाज। सो इफ यू नो एनीबडी, इफ यू नो योर फ्रेंड, इफ यू नो योर फैमिली मेम्बर्स जो सुसाइड की बातें करता है, जो अपसेट है बहुत ज्यादा इस टाइम पे, उस चीज को लाइटली ना लें, उस चीज को बिल्कुल सीरियसली लें और बिल्कुल एडिक्वेटली उसको जाके दिखवाएं या किसी को अलर्ट करें। नाउ सेकेंड थिंग इज अबाउट सुसाइड। तो सुसाइड तो आजकल बहुत ही हर दूसरे तीसरे दिन में हम पढ़ रहे हैं न्यूज़पेपर में, टीवी में इसका सुसाइड। फिर हम बच्चों में पढ़ते हैं कि भाई किसी लड़की ने लड़के को गेम में हरा दिया, फॉर एग्जाम्पल पबजी में हरा दिया तो उसने उसको मार भी दिया, फिर किसी ने स्कूल में ग्रेड्स कमाए तो उसने सुसाइड कर लिया। पहले तो एक जमाना था, 10th रिजल्ट आया उसके बाद एकदम से सुसाइड रेट बढ़ जाता था, अभी भी ऐसा ही है। नीट का एग्जाम नहीं हो पा रहा था, डिले हो रहा था, किसी ने सुसाइड अटेम्प्ट कर लिया। तो ये ऐसा नहीं है कि लाइफ में प्रॉब्लम्स आए कि भाई कोविड आ गया या एग्जाम आ गए तो किसी ने सुसाइड कर लिया। ऑल सुसाइड्स आर ड्यू टू मेंटल प्रॉब्लम्स, देयर इज नो सेकेंड थिंग अबाउट इट। इफ समबडी इज कमिटिंग सुसाइड, he or she is definitely suffering from something. It could be a mood disorder or it could be psychotic disorder, it could be a substance disorder. We have to understand this. ये बात जरूर है कि भाई precipitants होते हैं। precipitants का मतलब होता है कि कोई चीज जिसके कारण से start हो गई। आप देखिए, हम बोलते हैं कि कुछ बच्चे कमजोर होते हैं, जरा में मौसम बदला तो सर्दी खांसी हो जाती है, पर प्राइमरी चीज क्या थी, वो बच्चे कमजोर थे ना, मौसम बदला तो उससे वो चीज बढ़ गई, बट बेसिकली दे आर वीक। सो सेम वे मेंटल प्रॉब्लम वाज देयर, बट देयर वाज सम प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर, प्रोबेबली फेलियर इन एजुकेशन और एकेडमिक्स, व्हिच हैज कॉज्ड दिस। हमें लड़कों में ज्यादा होता है सुसाइड। और एक चीज का ध्यान हमें ये रखना है कि अगर किसी ने अटेम्प्ट किया है तो विद इन 3 मंथ्स तो वो बहुत ज्यादा रिस्क है कि दोबारा सुसाइड करेगा, और विद इन 1 ईयर 15 से 30% चांस है कि भाई वो दोबारा अटेम्प्ट कर सकता है। तो एक बार अगर सुसाइड करा है किसी ने तो वो पहले का शुरू का 1 साल तो आपको बहुत अलर्ट रहना चाहिए। जैसे घर में किसी को अगर हार्ट अटैक आ जाता है तो हम कैसे इतने एक्टिव हो जाते हैं, इट कैन रीअकर, वी हैव टू टेक प्रिकॉशंस, वी डोंट वॉन्ट टू एक्सपोज अ पर्सन टू अननेसेसरी स्ट्रेस, और वी हैव टू प्रोवाइड गुड फूड, वी शुड बी अलर्ट। सो द सेम वे, इफ समबडी हैज कमिटेड सुसाइड, you have to put your horns up, you have to go around with the, like a torch light and see, no, the person should be catered to. Some of the common precipitants which could make a person go towards this direction is child conflicts, is peer relationship. Fir there are a lot of psychiatric problems like bipolar disorder, anxiety disorder, substance disorder, which can precipitate suicide. नाउ मैंने आप लोगों को काफ़ी कुछ डरा दिया है, आप लोगों को काफ़ी सारी मैंने बीमारियों के बारे में बता दिया है, आप लोग काफ़ी सब सुन चुके हैं, समझ चुके हैं, और एक थोड़ा थोड़ा जनरल ओवरव्यू आया है। तो अगर हमारे बीच में काफ़ी पेरेंट्स हैं तो हम उन पेरेंट्स के लिए कुछ सलाह है मेरे पास, जो बच्चे हैं उनके लिए भी मेरे पास कुछ एडवाइस है। सो एज अ पेरेंट हमें क्या करना चाहिए, देखिए हमने देखा कि कोविड था कोविड नहीं था, प्रॉब्लम आपके बच्चे में शुरू से ही भी थी और अभी शायद कुछ बढ़ती भी जा रही है। अगर आपके बच्चे में एकेडमिक्स की प्रॉब्लम शुरू से है, कोविड के टाइम पे आपको दिख रही है, वो इसलिए है क्योंकि आपने ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं, अब आप अकेले पेरेंट नहीं रहे, आपके ऊपर बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई है। तो आपके बच्चे को अगर शुरू से एकेडमिक्स में प्रॉब्लम है तो ध्यान रखिए उसको कोई लर्निंग डिसेबिलिटी ना हो, ADHD के सिम्टम्स ना हो। अगर आपके बच्चों को आपको लग रहा है इस लॉकडाउन के बाद से कुछ उसका बिहेवियर चिड़चिड़ा हो गया है, घबराने लगा है, बहुत क्लिंगी हो गया है, टेंशन में रहता है, आपको बाहर नहीं जाने देता है, तो समझिए कि आप इस पैंडमिक के कारण उसके अंदर एंजाइटी डेवलप हो गई है, उसके अंदर फियर डेवलप हो रहा है, एंड दिस थिंग नीड्स टू बी केटर्ड टू।
इफ यू फील दैट योर चाइल्ड इज हैविंग सम बिहेवियरल प्रॉब्लम, जैसे हमने पढ़ा उसके बारे में कि भाई अपोजिशनल है, कंडक्ट डिसऑर्डर के सिम्टम्स हो सकते हैं, दैट मीन्स कि आपके बच्चे में जो ये सिम्टम्स हैं वो शुरू से ही थे और आगे जाके ये बढ़ेंगे, एंड योर चाइल्ड कैन टर्न इन टू अ क्रिमिनल मे बी. दैट्स अ वेरी बिग वर्ड आई एम सेइंग, बट यू हैव टू कीप इन चेक. ऐसे बच्चे आगे जाके बहुत एक्सीडेंट्स करते हैं, सब्सटेंस यूज में पड़ जाते हैं. तो ये चीज़ें आपको अवेयर करने के लिए थी. नाउ एज अ पेरेंट आपको क्या करना है कि भाई अपने बच्चे की जो स्ट्रेंथ हैं, वीकनेसेस हैं, उसको हेल्प करें एक्सेप्ट करने के लिए. आपसे ज़्यादा वो सफ़र करता है, उसको मालूम है उसे लर्निंग डिसेबिलिटी है. इस प्रेजेंटेशन के बाद जो ध्यान से सुन पा रहे थे उन्हें रियलाइज़ किया होगा कि भाई मुझे सच में मैथ्स में ये प्रॉब्लम था, मेरा अटेंशन नहीं बनता है, मुझे रीडिंग में ये दिक्कत है. सो दैट इज़ योर वीकनेस. दैट डजन मेक यू अ लेस ऑफ अ चाइल्ड. दैट डजन मीन कि आप एक वर्थलेस बच्चे हैं. आप में बहुत सारी और क्वालिटीज़ भी हैं. इट इज़ जस्ट अ प्रॉब्लम ना. अगर बुखार आता है, पाँव टूट जाता है, तो वो बीमारी हो गई ना, तो उसको ठीक करेंगे तो वो चीज़ ठीक हो जाएगी. सो देयर आर रेमेडीज, देयर आर थेरेपीज, जिसके कारण आप इस चीज़ों को दूर कर सकते हैं. आप अपने बच्चों को क्रिटिसाइज नहीं करिए. क्रिटिसिज्म से अपने बच्चों में अगर आप भेदभाव करेंगे, उनमें और स्ट्रेस बढ़ेगा. अगर आपके घर में एक स्पेशल चाइल्ड है जिसको फिजिकल प्रॉब्लम है, मेंटल प्रॉब्लम है, तो दूसरे बच्चे पे ध्यान भी ज़रूर दीजिए. क्या होता है, हम कोविड के चक्कर में इतना स्ट्रेस हो जाते हैं कि मेरे बच्चे को अब दवाई नहीं मिलेगी, डॉक्टर्स नहीं मिलेंगे, तो उसके चक्कर में दूसरे बच्चे में सिबलिंग राइवलरी पैदा होती है, वो नेग्लेक्ट होने लगते हैं, तो फिर वो गलत डायरेक्शन में जाने लगते हैं. आप अपने बच्चे के नीड के हिसाब से टीचिंग टेक्निक्स को इम्प्रोवाइज़ करिए. अपने टीचर से बात करिए. इनके नए नए मेथड्स आ गए हैं, मॉड्यूल्स आ गए हैं, जिससे इन बच्चों को हेल्प हो सकती है. हमेशा डिस्कशन ओपन रखिए. हमारे हिंदुस्तान में एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, बच्चा अपनी प्रॉब्लम शेयर करने जाते हैं अपने पेरेंट्स से, तो रादर देन लिसनिंग पेरेंट्स ये स्टार्ट करते हैं, हमने तो लैंप के नीचे पढ़ाई की थी, हमारे पास तो कंप्यूटर्स ही नहीं थे, अब तो तुम हर चीज़ गूगल कर लेते हो, आप तुम लोगों के पास तो कोई स्ट्रगल ही नहीं है, हम लोगों ने रियल स्ट्रगल किया है. बट हमें पेरेंट्स को ये चीज़ समझानी पड़ेगी और आपको ये समझना पड़ेगा कि भाई आपके टाइम पे पॉपुलेशन कम था, आपके टाइम पे इतनी सब चीज़ों में एक्सपोजर नहीं था, आपके लिमिटेड सब थी. अब एक ग्लोबल वर्ल्ड है, हम सब एक ग्लोबल सिटीजन हैं, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हो चुका है, कॉम्पिटिशन बहुत है. 7th standard से तो आजकल बच्चे नीट IIT की कोचिंग कर रहे होते हैं. तो वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट चिल्ड्रन आर सफरिंग, दे आर एक्चुअली गोइंग थ्रू अ लॉट. ज़रूरी नहीं है कि बच्चे हैं तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. बचपने में जो प्रॉब्लम रहती हैं वो ज़िंदगी भर डेवलप होती हैं और वही डिसाइड करती हैं कि आगे जाके आपका बच्चा कैसा बनेगा. नाउ अदर थिंग्स, हम जो पेरेंट्स मुझसे बहुत से पूछते हैं कि भाई हम खुद भी तो डरे हुए हैं कोविड को लेकर, तो हम अपने बच्चों को क्या सलाह देंगे? तो उन पेरेंट्स के लिए मेरे लिए ये सलाह है कि भाई अपने बच्चे को क्लियरली इन्फॉर्मेशन दीजिए कि देखो वी आर डूइंग व्हाट इज़ बेस्ट इन आवर ओन कैपेसिटी टू हेल्प यू, लाइक व्हाट द गवर्नमेंट हैज़ टोल्ड अस कि वी हैव टू कीप अवर हैंड सैनिटाइज, वी हैव टू मेक वेयर मास्क, वी हैव टू कीप अ सोशल डिस्टेंस, द वायरस इज़ नॉट गोइंग टू एम फॉर योर माउथ. सो आप ये सब चीज़ों को प्रिकॉशन लेंगे तो देर आज अ वेरी हाई चांस कि आपको कोविड नहीं होगा. अगर आप देख रहे हो आपके बच्चे बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया यूज़ कर रहे हैं या बहुत ज़्यादा न्यूज़ देख रहे हैं, तो आपको उन लोगों को लिमिट करना है, बिकॉज सोशल मीडिया का इतना ज़्यादा यूज़ हो गया है, व्हाट्सएप इन सब चीज़ों का, कि गलत इन्फॉर्मेशन फैल रही है. हम अकेली कोविड पैंडमिक से नहीं निपट रहे हैं, वी आर ऑल्सो फाइटिंग द पैंडमिक ऑफ फेक न्यूज़. कुछ भी लोग बोलते हैं बीच में, कहते हैं विनेगर से गार्गल कर लीजिए, गर्म पानी से कुल्ले करिए तो कोविड ख़त्म हो जाएगा, बच्चों को बोल रहे हैं ऐसा करेंगे तो ये हो जाएगा. सो द लॉट ऑफ बैड न्यूज़ एंड फेक न्यूज़ आर सर्कुलेटिंग. सो क्लियर द इन्फॉर्मेशन विथ योर चाइल्ड. जो भी उनके डाउट्स हैं उनको ऑनेस्टली आप बताइए. और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जैसे फ्लाइट में जो लोग गए होंगे तो वहाँ पर सिक्योरिटी में अटेंडेंट जो वो होती है ना, एयर हॉस्टेस बोलती है, दूसरों की सहायता करने से पहले अपनी सहायता करें. अपनी कुर्सी की पेटी मान लें, खुद को मास्क पहनाएं, फिर अपने बच्चे को पहनाएं. दूसरी भाषा में कहें, कभी भी खाली कप से आप किसी को दूसरी चाय नहीं भर पाओगे. तो अगर आप खुद एज अ पेरेंट, एज अ टीचर, एज अ एल्डर ब्रदर सिस्टर, एज अ गार्जियन, खुद अगर आप मेंटली स्टेबल नहीं रहेंगे तो बच्चे कहाँ से सीखेंगे? आप बच्चे अपने पेरेंट्स के ही
बिहेवियर से चीजें लर्न करते हैं, तो आप उनके लिए एक बैरोमीटर हैं, आप उनके लिए एक स्टैंडर्ड गाइडलाइन है हाउ टू रिएक्ट. इफ यू आर गोइंग टू बी वेरी अफ्रेड, इफ यू आर गोइंग टू बी वेरी एंशियस इन दिस पैंडेमिक, योर चाइल्ड इज ऑल्सो गोइंग टू गेट दैट एंजाइटी. नाउ थर्ड थिंग इज कि हमें टिप्स जो हैं अभी क्या करना चाहिए. आई एम नॉट थिंकिंग कि स्कूल्स अभी जल्दी रीओपन होने वाले हैं. सम पीपल वर सेइंग कि बड़े क्लास के बच्चों को, हाई स्कूल वालों को, दे विल रीस्टार्ट द स्कूल, बट लुकिंग एट द केस ट्राइज इट्स वेरी डिफिकल्ट टू से. सो डू वन थिंग, फिक्स अ रूटीन. बच्चों को सुबह उठने का एक टाइम दीजिए कि भाई इस समय आपको उठना ही है, वेदर इट्स 8 o'clock, 7 o'clock, जब उनका क्लास स्टार्ट होता है. डेजिग्नेट अ रूम, अगर आपके हस्बैंड या आपकी वाइफ घर पे हैं, उनका भी वर्क फ्रॉम होम है, एक पर्टिकुलर एरिया या रूम, एक ऑफिस बना दीजिए कि भाई यहाँ पे बच्चा स्कूल अटेंड करेगा, आप ऑफिस अटेंड करेंगे. सुबह उठ के इस टाइम पे आपको जैसे अलार्म रिंग नहीं बजती है, बेल नहीं बजता है रेसेस के टाइम पे, उसी टाइम पे कि भाई इस टाइम पे तुम्हारा ब्रेकफास्ट है, इस टाइम पे लंच है, ये आपका होमवर्क का टाइम है, ये आपका स्नैक करने का टाइम है, ये आपका टीवी देखने का टाइम है, एंड दिस इज योर प्ले टाइम. बिकॉज चिल्ड्रन रियली नीड टू प्ले. वो अपनी एंजाइटी, अपनी प्रॉब्लम्स अपने प्ले के थ्रू भी व्यक्त करते हैं. देन इंडोर एक्सरसाइज को प्रमोट करिए, क्योंकि देखिए ये पैंडेमिक में सबसे जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है, बच्चों की मेंटल हेल्थ तो खराब हो ही रही है, उनकी फिजिकल हेल्थ पे बहुत इम्पैक्ट पड़ रहा है. एक हेल्दी बच्चे को 1 घंटा एक्सरसाइज करना चाहिए, विग्रस एक्सरसाइज, वो स्किपिंग करे, रनिंग करे, क्रिकेट खेले, बट अब वो सब बंद है. इन सबसे बच्चों की कार्डियक हेल्थ खराब हो रही है, उनका मेटाबॉलिक हेल्थ खराब हो रही है, बच्चों में ओबेसिटी बढ़ रही है, डायबिटीज के चांसेस बढ़ रहे हैं, दिन भर घर में रहते हैं, जंक फूड खाते हैं, क्योंकि कब तक मम्मी खाना बना बना के देंगी उनको. तो इन सबसे उनकी सारी की सारी हेल्थ पे इफेक्ट पड़ रहा है. तो आपको हेल्दी स्नैकिंग की आदत डालनी है, उनको एक्सरसाइज के लिए घर में इन्वॉल्व करना है कि भाई यू हैव टू डू आइदर जंपिंग और स्किपिंग और योगा करवा सकते हैं. Then you have to include your children in your family household chores. जैसे mothers जो हैं, if they are cooking, तो आप अपने बच्चों को मतलब delegate the task कि आप ये you have to cut the vegetables or you will help me set the table, if you will help me with the laundry. तो you give certain tasks to the child so that even he or she feel occupied. Then it is an opportunity, once in a lifetime opportunity which COVID gave us is improve family time. You're never going to get this. भगवान ना करे दोबारा ऐसा कोई pandemic आए. बट आज हम सब एक दूसरे के साथ बहुत करीबी तरीके से जुड़ गए हैं. वी आर गेटिंग टू नो ईच अदर अ लॉट. सो यूज दिस टाइम, लुक आउट फॉर द सिल्वर लाइनिंग इन दिस, कि अपने फैमिली को जानने का आपको मौका मिल रहा है. साथ में डिनर करिए, साथ में लंच करिए, एक गेम टाइम रखिए, एनी पर्टिकुलर एक्टिविटी ऑलवेज एनकरेज. कोई बुक पढ़ने का रखिए कि आज मैंने बुक पढ़ी है, तो शेयर करिए उस चीज़ को. कोई गेम खेलिए, चेस खेलिए, व्हाटएवर यू फील इज इंटरेस्टिंग. Now there are towards the end, so this is like the second last slide. So 5 C's are there, which I believe for Corona. That is ki COVID-19. So you have to have other 4 C's now. So control, commitment, challenge, connection. अपनी anxiety कम आप कैसे कर सकते हैं? By thinking what is in control. This pandemic is not in our control. It's okay. But what is in your control is your family, is your health. You can eat right. You can sleep right. You can exercise right. That will help in improving your immunity. You can practice the guidelines which has been given. Keep washing hands, keeping a mask. These things will help. आपके commitments change हो गए हैं. Parents पहले सिर्फ parents हुआ करते थे. अब वो teachers भी हैं. अब वो friend भी हैं. अब वो therapist भी हैं. अब वो उनके doctor भी हैं. अब वो उनके grandparents भी हैं. तो you have to shift among lot of commitments. बहुत से चैलेंजेस हैं. दिस कोविड इज अ चैलेंज. सो उन चैलेंजेस को एज अ वॉर आप एक्सेप्ट करिए. मेक प्लान्स, डिस्कस थिंग्स विथ योर चाइल्ड, बी ऑनेस्ट विद देम. अपने बच्चे का कम्युनिकेशन स्किल्स बढ़ाइए. हो सकता है अगर आप ओवरबर्डन हो रहे हैं, आप परफेक्ट नहीं हैं, इट्स ओके, यू कैन गेट ओवरबर्डन एज अ पेरेंट. तो आप अपनी चीज़ों को डेलीगेट करिए. बच्चों जो हैं आपके घर में, उनके जूम मीटिंग्स हम लोगों के साथ तो होती हैं, वो अपने ग्रैंड पेरेंट्स, अपने रिलेटिव्स के साथ भी कर सकते हैं. वर्चुअल बर्थडे पार्टीज बना सकते हैं. सो दैट वे आपका क्या होगा, बर्डन भी शेयर होगा. यू विल बी एबल टू वेंट आउट टू योर फ्रेंड्स एंड फैमिली. सो कनेक्शन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. मेक इट अ पॉइंट यू ऑल आर कनेक्टेड, बिकॉज सोशल कनेक्शन विथ सोशल डिस्टेंसिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. एंड टुवर्ड्स द एंड आई वुड लाइक टू से वन थिंग, मेंटल हेल्थ, बी इट कोविड, बी इट नॉट कोविड, everybody
either of young age or an adult age or an elderly, they have something or the other, most of them have something or the other kind of a mental problem, तो उसमें शर्माने की बात नहीं है, स्टिग्मा पालने की बात नहीं है. आप सोचिए, आप सफ़र कर रहे हैं ऐसी चीज़ों के लिए जो बहुत बहुत माइन्यूट सी हैं, उसके बहुत सारे ट्रीटमेंट्स हैं. यू कैन गेट हेल्प एंड यू कैन गेट बेटर. थैंक यू. I'm getting a lot of messages from the audience, so I'll quickly answer. Okay. So is the host able to hear me? Yes, ma'am. Okay, so can I take these questions or we have something else to do? No, ma'am, you can take it. Okay, so I have like 90 plus questions I'll try to answer. Are we like running out of time? No, ma'am. Okay, fine. Okay, so the latest question is, this same seminar is not going to be tomorrow. We are going to have a seminar for social, the impact of social media and addiction in adolescence. So if you all are interested, please feel free to attend. So Yashdeep has asked me, ki what is IQ, what is... These are audience queries. I have forwarded to you. All right. Okay. Relevant ones. Okay, fine. So the recent one was, what is the meaning of oppositional defiant disorder? So, jaise ki maine bataya aapko, these are the behavioral problems. Oppositional defiant disorder. Opposition matlab oppose karna. It could be the authority or it could be your parents. So they have, these children have a habit ki jahan pe jo bado ki baat nahi sunte hain, they argue with the authority figures. They're very badtameez in a way. विंडिक्टिव नेचर होता है उनका, बदले की भावना से काम करते हैं. इन बच्चों को अगर आप ज़्यादातर देखेंगे, देर नॉट अ वेरी हैप्पी चाइल्ड, देर ऑलवेज वेरी इरिटेबल, एंग्री, चिड़चिड़े से रहेंगे. उनमें बहुत ज़्यादा टेम्पर टैंट्रम्स होता है, जिद करेंगे चीज़ों के लिए. तो ये जो इनको बिहेवियर है, दिस इज कॉल्ड एज अपोजिशनल डिफाइंड डिसऑर्डर. दीज इन शॉर्ट, चिड़चिड़ा बच्चा, बहुत सारा टेम्पर टैंट्रम्स, बड़ों से जो थोड़ी बदतमीजी करे, दीज आर द चिल्ड्रन हु हैव अपोजिशनल डिफाइंड डिसऑर्डर. मूविंग ऑन टू नेक्स्ट, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ डिसिप्लिनरी? आई डिडंट अंडरस्टैंड दिस क्वेश्चन. सो व्हाट आर बाइपोलर एंड एंजाइटी डिसऑर्डर? सो बेसिकली बाइपोलर के बारे में आई विल टॉक. बाइपोलर डिसऑर्डर, जैसे आजकल हम न्यूज़ में पढ़ रहे हैं, कर्सी लेट सुशांत सिंह राजपूत. सो बाइपोलर डिसऑर्डर, एक सिंपल वर्ड में बोलूँ तो, अगर कभी खुशी कभी गम. तो बेसिकली क्या होता है, ये आपका नॉर्मल मूड है. सो आइदर यू आर वेरी अप, उसको हम बोलते हैं मेनिया. आइदर यू आर वेरी डाउन, दैट्स कॉल्ड एज डिप्रेशन. एंड समटाइम्स इन बिटवीन यू आर नॉर्मल. सो अप डाउन नॉर्मल सी, देर आर पीरियड्स ऑफ इट. तो ये एपिसोड्स आते हैं. डिप्रेशन मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, जहाँ पे आदमी सैड फील करता है, सुसाइडल थॉट्स आते हैं, इंटरेस्ट नहीं होता है, कोई काम में मन नहीं लगता है, नींद, भूख, सब खराब हो जाती है. एंड मेनिया इज, इट्स कम्प्लीटली अपोजिट. पर्सन में हैव लॉट ऑफ एनर्जी, बड़ी बड़ी बातें करेंगे, खूब हाइपर रहेंगे, एक जगह बैठ नहीं पाएंगे, माइंड में बहुत सारे प्लान्स आएंगे कि दे विल स्पेंड लॉट ऑफ मनी. कुछ होंगे कि भाई खूब ज़्यादा मेकअप करेंगे, खूब फ्लैशी कपड़े पहन लेंगे, खूब घूमेंगे फिरेंगे. कई बार ऐसे लोग बहुत ज़्यादा ड्रिंक करने लगते हैं, स्मोक करने लगते हैं. उनका बिहेवियर, वो एक जो कहते हैं ना कि एक बाउंड्रीज क्रॉस कर जाते हैं कि भाई कोई बड़ा है तो कैसे बोलना है, कोई छोटा है तो कैसे बोलना है. प्रॉमिस्क्यूअस बिहेवियर हो जाता है, फ्लर्ट करने लगते हैं ज़रूरत से ज़्यादा. तो मेनिया में ये सारे सिम्टम्स आते हैं. तो बाइपोलर हैज़ टू थिंग्स, happy, sad. Happy can become irritable as well. Gussa, chirchirahat, marpeed, violence, ye sari cheeze bhi hoti hain. ASLD, it is SLD, specific learning disability. The second question is, so specific learning disability, teen type ki hoti hain. Usme hota hai, I'll just stop sharing my screen, just a second. तो SLD में क्या रहता है कि देर आर थ्री टाइप्स.
उसमें आपका रीडिंग होता है, राइडिंग राइटिंग होता है और मैथमेटिक्स होता है. रीडिंग जिसको हम डिसलेक्सिया भी बोलते हैं, उसमें बच्चे क्लियरली नहीं पढ़ पाएंगे. दे हैव अ प्रॉब्लम इन रीडिंग अलाउड, दे कांट बी वेरी क्लियर, दे कांट बी फ्लुएंटली, वर्ड्स मिक्स होने लगते हैं, मीनिंग नहीं समझ आता है. फिर आता है आपका रिटन एक्सप्रेशन, जो मैंने दिखाई थी ना फोटोज आप लोगों को, जिसमें सी उल्टा हो जाएगा, बी और डी ऐसे मिक्स कर देते हैं, बी लिखना होगा तो उसको डी लिख देंगे, के का इस साइड उस साइड कर देंगे. सो उनको वर्ड सही सही समझ नहीं आते हैं, दे कांट अंडरस्टैंड वॉट इज रिटन. उनको ग्रामर कहाँ लगाना है, मतलब आपके जो हम कहते हैं ना कॉमा फुल स्टॉप कहाँ लगना है, वो चीज़ें समझ नहीं आती हैं. दे कांट फॉर्म गुड सेंटेंसेस, पैराग्राफ समझ नहीं आते हैं. देन वी हैव SLD में मैथमेटिक्स के ऊपर. तो मैथमेटिक्स में क्या होता है ना, आपने देखा होगा बहुत सारे बच्चे होते हैं उंगली लेते हैं 1 2 3 4 ऐसे काउंट करना, टेबल्स पूछो तो याद ही नहीं रहते हैं. बहुत से एडल्ट्स भी होंगे जिनको आज भी टेबल्स याद नहीं होंगे. तो ऐसे लोग जो रहते हैं इनको मैथ्स की प्रॉब्लम रहती है, मैथ्स एंजाइटी रहती है. मतलब कि जहाँ पे बहुत सारे नंबर्स दिखे या कैलकुलेशन करना हुआ या तो बिल स्प्लिट करना हुआ, सो दे जस्ट गो हेवायर, समझ ही नहीं आता है कैसे हो पाएगा. तो इसको लर्निंग डिसेबिलिटी ऑफ अबाउट मैथमेटिक्स कहते हैं. Then what is the next question? Yeah. Okay, I'll go from up. Okay, there is this question asked to me, ki ma'am tell how we learn long question and answers. Okay, so dekhiye koi shortcut nahi hai long answers yaad karne ke liye. Aisa rehta hai ki revision is the key. आप हो मैं हूँ हम हर सब लोग भूल जाते हैं. कुछ लोगों की जो मेमोरी याद करने का तरीका होता है ना, कुछ लोग क्या करते हैं एकदम रट लेते हैं जो लिखा है ना, वर्ड टू वर्ड भले ही समझना है, तोते की तरह पट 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 करके पूरी चीज़ रट लिया उन लोगों ने. कुछ लोग होते हैं जो विजुअली याद करते हैं, पूरा उसको इमेजिन करके याद होते हैं. कुछ लोग होते हैं एसोसिएट करके याद करते हैं. एसोसिएट करके मतलब कि मैंने उस फ्रेंड के साथ उस वक्त यहाँ बैठी थी, ये पढ़ा था, तो ऐसे करके याद करते हैं. तो लॉन्ग आंसर्स जब आते हैं आप उसको पार्ट में ब्रेक करिए, क्वेश्चन को समझिए और ऐसी भाषा में समझिए जो आपको समझ आए. अब जैसे मैं आपसे बात कर रही हूँ, मैंने आपको इतने सारे बीच बीच में छोटे छोटे कार्टून दिखाए. क्यों दिखाए? ताकि वो आपका अटेंशन कैच करें, वो इजी भाषा में आपको समझ जल्दी आएगा. स्ट्रॉन्ग और टफ लैंग्वेज रहेगी तो आप उसको याद नहीं कर पाओगे. तो कोई भी लॉन्ग आंसर है उसके कीवर्ड्स बना लें माइंड में कि भाई ये उसमें कीवर्ड्स थे और इसके बारे में मुझे एकदम शुद्ध भाषा में समझना है, ये जिस्ट क्या है इस चीज़ का. कीवर्ड्स अगर आपको याद रहेंगे तो आप ऑटोमेटिकली आंसर लिख लेंगे, ज़रूरी नहीं है वर्ड टू वर्ड आप सेम चीज़ें लिखें. सिंड्रोम का मतलब होता है, एक और क्वेश्चन है कि व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ सिंड्रोम. तो सिंड्रोम इज़ अ कॉन्स्टलेशन. सो सिंड्रोम में जैसे डाउन सिंड्रोम की हम बात करते हैं, तो डाउन सिंड्रोम में क्या रहता है ना कि उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं. बच्चे का IQ कम रहता है, छोटी सी गर्दन रहती है, जो आँखें होती है ना थोड़ी ऐसी थोड़ी चपटी टाइप की रहती हैं, छोटी सी नोज़ होती है, पाम जो रहते हैं उसमें बहुत सारा क्रीज, एक ही क्रीज दिखेगा, उनका IQ कम होता है, राउंड सा फेस होता है, हार्ट की प्रॉब्लम होती है. तो सिंड्रोम का मतलब होता है बहुत सारे सिम्टम्स हैं साथ में, देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स विच आर देयर एंड दैट इज कॉन्स्टिट्यूट्स व्हाट इज अ सिंड्रोम. डिसलेक्सिया मैं आपको बता चुकी हूँ, स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी रीडिंग टाइप को, पहला पुराना टर्म है डिसलेक्सिया, अब उसको स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी रीडिंग टाइप कहते हैं. डिसलेक्सिया के 2-3 क्वेश्चंस थे. My daughter, there's a question about somebody introvert, which school being closed now, she's losing her interest in hobbies, which used to imply how it being homemaker and she's trapping at home or something. Okay, so there's a parent which has asked me ki bhai jo bache introverted hain, तो उन लोगों में बहुत सी प्रॉब्लम्स आ रही हैं. आई अग्री, ऐसे बच्चों में एंजाइटी डिसऑर्डर्स बहुत होते हैं. इंट्रोवर्ट चाइल्ड जिसको हम कहते हैं ना, मम्मी बोलेंगे जाओ बेटा अंकल आंटी आए मिल के आ जाओ, किसी से मिलाओ बाहर घूम लो, तो कहेंगे नहीं नहीं हमें नहीं जाना, मम्मा के पल्लू के पीछे, घर में गेस्ट आए तो घर के अंदर भाग के बैठ गए. ये इंट्रोवर्ट बच्चे होते हैं, इनमें एंजाइटी बहुत ज़्यादा होती है.
उन बच्चों को आपको ये कोरोना का टाइम आप उन बच्चों के लिए एक समझिए एक मतलब यू आर इन्वेस्टिंग योर दिस कोविड पैंडेमिक वाला टाइम इन दोज चिल्ड्रन. एंजाइटी क्यों आती है? एंजाइटी के कारण होते हैं, जेनेटिक कारण होते हैं कि अगर घर वालों में भी होगा किसी ना किसी को कोई मेंटल प्रॉब्लम. दूसरी चीज़ होती है इन्वायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं. आपको ये पता करना है आपके बच्चे की एंजाइटी कहाँ से आती है, क्या फैक्टर्स हैं जो उसको घबराहट प्रोड्यूस करते हैं, कि वो एग्ज़ाम है या खुद का अपियरेंस है. बहुत से बच्चों में स्पेशली लड़कियों में जो प्यूबर्टी की तरफ जाती हैं बॉडी इमेज को लेके बहुत से डाउट्स होते हैं, सेक्सुअल प्रॉब्लम्स को लेके डाउट्स होते हैं लड़के लड़कियों में. तो आप उन छोटी छोटी चीज़ों को दूर करो. आप अपनी बच्ची अगर आपकी इंट्रोवर्ट है, नहीं बात कर रही है, वो चिड़चिड़ी हो रही है, इसका मतलब है उसकी एंजाइटी स्ट्रेस लेवल बढ़ रहा है, शी कुड बी हैविंग सम प्रॉब्लम. तो आप डिटेल में उससे बात करो. यू जस्ट सिट विथ हर एंड लिसन टू हर कि वॉट इज द थिंग विच इज बॉदरिंग. देखिए बेस्ट तो किसी भी बच्चे के लिए उसके पेरेंट ही होते हैं, भले मैं हूँ, थेरेपिस्ट है, काउंसलर है, कोई भी रहे, बट जो बच्चा अपने पेरेंट्स को सही चीज़ बताएगा वो हमें तो बता देगा, बट थोड़ा टाइम लगेगा. तो यू आस्क द चाइल्ड व्हाट इज बॉदरिंग हर, यू फॉर्म अ रूटीन. बहुत से बच्चों की इरिटेबिलिटी का कारण इसलिए भी है क्योंकि उनमें एक अभी ऐसा हो गया है कि दे आर नॉट एबल टू हैव अ सेंस कि यार मैं क्यों इतनी, मतलब क्या चल रहा है, कब स्कूल खुलेगा, कब दोस्तों से मिलेंगे, कब बाहर जाने को मिलेगा, कब स्कूल ट्रिप्स होंगी, कब हाउस कॉम्पिटिशन होगा. तो ये सब चीज़ें ऑनलाइन के थ्रू टीचर्स इम्प्रोवाइज कर रही हैं, टीचर्स आर वर्किंग वेरी हार्ड. तो आप एक घर में रूटीन बनाइए सुबह उठने का, ब्रेकफास्ट का, और दिन भर में उसकी पढ़ाई का एक टाइम सेट करिए. देन ऑनलाइन बहुत सी क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं आजकल, जैसे डांसिंग की, म्यूजिक की, आप वो उन बच्चों को ज्वाइन करवा सकते हैं सो दैट दे कैन एक्सप्रेस देयर थिंग, दे कैन वेंट इट आउट. और जब वो अगर वर्चुअली भी लोगों से कम्युनिकेशन करना इम्प्रूव करेंगे तो जो उनको इतनी ज़्यादा एंजाइटी रहती है उन बच्चों में लोगों से बात करने की, वो शायद कम हो जाएगी. ओके, समबडी हैज मेंशन पबजी बैन हो गया है. आई नो पबजी बैन हो गया है एंड आई एम इवन सीइंग चिल्ड्रन, यू वोंट बिलीव, देयर वाज दिस गाय लाइक अ यंग गाय, तो पबजी बैन होने के कारण उसने हाथ काट लिया अपना. कैन यू बिलीव इट? सो पबजी ना होने के कारण कुछ बच्चों में इतनी इरिटेबिलिटी बढ़ चुकी है दैट उनके पेरेंट्स का जीना मुश्किल हो गया है. सो पबजी बैन होने से बहुत प्रॉब्लम आ रही है, और ऐसे बच्चे जिनको आ रही है प्रॉब्लम वो लोग इंटरनेट एडिक्शन से सफ़र कर रहे थे. तो अगर वो लोग इंटरेस्टेड हैं पबजी और एडिक्शन के बारे में बात करने के लिए तो हम उनसे कल बात करेंगे शाम के वक्त. वॉट इज द हिस्ट्री ऑफ वेबिनार? देयर इज नो हिस्ट्री. वॉट इज द मीनिंग ऑफ गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल? गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल मतलब होता है पेट, योर स्टमक, योर इंटेस्टाइन, ऑल ऑफ दिस इज गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल. तो जब एंजाइटी होती है तो पेट में जो बटरफ्लाइज उड़ते हैं दैट इज वॉट यू फील. एंजाइटी का एक फिजिकल सिम्टम है पेट में बटरफ्लाई उड़ना, अजीब अजीब सा लगना, पेट दुखना, जो आप लोग बहाना मारते हो सुबह जाके कि नहीं मम्मा आज तो पेट दुख रहा है, स्कूल नहीं जा पाएंगे, दीज आर द जी आई सिम्टम्स. If there is other questions, the meaning of gastrointestinal. There is one more question: ki why we show so much anger in others sometimes? Why we show so much anger in others? मतलब this question should be put up again कि हम दूसरों से गुस्सा होते हैं कि हम खुद में angry होते हैं. So Vishal can ask this question again. Then Pritika wants to ask, what is ADHD? So ADHD is attention deficit hyperactive disorder. इसमें तीन चीज़ें होती है, attention की problem, hyperactivity की, impulsivity की. ये बड़े को भी होती है, बचपन से start होती है, life long रहती है. जो बच्चे inattentive से रहते हैं, जैसे कि मैं अभी आपसे बात कर रही हूँ तो ध्यान कहीं और चला जाएगा. बहुत सब जिन लोगों को अगर मैं बोलते हैं बड़ा बड़ा बुक पढ़ो, रीड करो, तो ध्यान नहीं लग पाता है, यहाँ वहाँ माइंड होता है, अटेंशन की प्रॉब्लम होती है उन लोगों को. देन दे आर नॉट एबल टू कंप्लीट देयर स्कूल वर्क, चीज़ें भूल जाते हैं हर दिन, स्कूल में 500 चीज़ें घुमा के आते हैं, होमवर्क पूरा नहीं करते, घर में दिए हुए काम पूरे नहीं करते हैं.
तो जो भी काम होता है, जैसे कि अगर कोई बुक रिपोर्ट लिखनी है, कोई बड़ा आंसर लिखना है, तो बिल्कुल ही मौत पड़ती है इनकी, कैसे मतलब दिमाग ही नहीं लग पाता है, माइंड एकदम पूरी स्टोरीज चलने लगती हैं दिमाग में, वो अटेंशन की प्रॉब्लम है. हाइपर एक्टिविटी मतलब दे आर नॉट एबल टू सिट एट वन प्लेस, दे रोम अराउंड, दे जंप, क्लास में भी एक जगह नहीं बैठते, इस सीट से उस सीट पर चले जाएंगे, घर में भी पूरे टाइम भागते करते रहेंगे, दीवारों पर पेंटिंग करते रहेंगे, मतलब एकदम से कभी आग लगा देंगे चीजों में. तो दीज आर द हाइपर एक्टिविटी एंड इम्पल्सिविटी सिम्टम्स. मैम, आई कैन सी सम हैंड्स रेज्ड, सो शुड आई आस्क देम टू अनम्यूट? ओके. मैम, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ डिसिप्लिनरी? Disciplinary. Yes. Okay, I didn't use this word disciplinary, but basically a disciplinary is somebody who is a disciplined person. Disciplinary is somebody who follows certain rules, who follows certain criteria. They are also called as perfectionist. Ki bhai, if I am getting up in the morning, I want my breakfast in a particular way. I want my breakfast at a particular time. If I'm having a webinar, if I'm going to study something, so things should be in a perfect order. And these children usually have a sense of insecurity as well. Ki bhai, what if I'm not good? So I have to be very good at my things. So wo overcompensate bhi karte hain. So lot of people jinme disciplinary zyada hote hain na, hum bolte bahut perfectionist hain. कई बार उन लोगों में बहुत एंजाइटी भी होती है कि भाई वो कुछ नेगेटिव तो नहीं, उन लोगों उनके बारे में नेगेटिव तो नहीं सोचेंगे, तो इसलिए दे बिकम मोर डिसिप्लिन, दे बिकम, दे फॉलो रूल्स एंड रेगुलेशंस अ लॉट. एम आई एबल टू आंसर इट वेल? नहीं. यस मैम, थैंक यू. अदर क्वेश्चन प्लीज. मैम, हाउ टू ओवरकम एनीवन डिसिप्लिन? आई डिडंट अंडरस्टैंड. How to overcome anyone depression? Overcome depression? Yes, ma'am. Anyone? Depression, right? Yes, ma'am. Okay. So first of all, you have to understand depression is a disease. How typhoid, how fever, malaria is a disease. Depression is a disease. It is caused by chemical changes in the brain. Like there is a level chemical called as serotonin. ठीक है, उसका level brain में गड़बड़ हो जाता है. जैसे thyroid की problem होती है बच्चों में, है ना, तो thyroid में क्या होता है कि hormone, thyroid hormone नहीं निकलता तो symptoms आते हैं. Same way brain में serotonin का level कम होने से depression के symptoms आते हैं. तो ये बीमारी को हम दवाइयों से treat करते हैं, but how we can prevent depression by having healthy lifestyle. हम अपनी चीज़ों को, अपने इमोशंस को प्रॉपरली अगर वेंट करें अपने कोई फ्रेंड से या अपने पेरेंट्स से, जब भी आप इमोशनली डिस्टर्ब होते हैं, आपको लग रहा है कि आप सैड फील कर रहे हैं, आपकी कोई बात नहीं सुनी जा रही है, आप सफ़र कर रहे हैं, तो आप पेरेंट्स से बात करें या अपने टीचर से बात करें या किसी अपने फ्रेंड से बात करें. टाइम पे सोएं, टाइम पे खाएं, एक रूटीन बना के रखें, योगा करें अच्छे से, एक्सरसाइज करें, हेल्दी बैलेंस डाइट लें, और हमें हमेशा अपने इमोशंस को चेक में रखें. अगर आपको लगता है कि आप बहुत सैड फील करने लगे हो आजकल, बहुत चिड़चिड़े से हो गए हो, तो यू शुड टॉक अबाउट इट. उससे क्या होगा, आपको हेल्प करेक्ट एडिक्वेट टाइम पे मिलेगी, तो हो सकता है दवाइयों की जगह आप काउंसलिंग्स होती हैं उसके थ्रू आप ठीक हो जाएं. ओके, दिस गर्ल इज रेजिंग हैंड. पिंक शर्ट. बेटा पूछो क्वेश्चन. Ma'am, what is the meaning of schizophrenia in children? Schizophrenia, oh my god. All right. So I didn't cover schizophrenia because we were discussing about COVID and anxiety mood disorder. So schizophrenia is a serious mental disorder. Schizophrenia means साइकोसिस बेसिकली. तो इसमें क्या होता है, हम जो हमने अभी तक बीमारियां पढ़ी ना, इट इज़ अ न्यूरोटिक डिसऑर्डर. इसमें मरीज को पता होता है कि ही इज सिक,
He's having a problem. Schizophrenia is something when you cross the border, when you become psychotic, when you lose sense with the reality. इसमें क्या हो, सबसे जो मेन सिम्टम्स होते हैं उसमें लोगों को होते हैं हैलुसिनेशंस और डिल्यूजन्स होते हैं. डिल्यूजन्स का मतलब होता है कि उन लोगों को शक होता है लोगों के ऊपर, वहम होता है, उनको लगता है कि लोग बाग मेरे बारे में बातें कर रहे हैं, मेरी बुराई कर रहे हैं, मेरे खिलाफ प्लानिंग कर रहे हैं, प्लॉटिंग कर रहे हैं, मुझे जहर मिला के दे रहे हैं, सब लोग मेरे अगेंस्ट हैं. और हैलुसिनेशंस होते हैं जैसे कि अभी तुम बैठी हो, तुमको मैं दिख रही हूँ ना, तुमको सब वेबिनार चालू है, सब लोग दिख रहे हैं, बट सोचो तुम अकेली बैठी हो, कोई नहीं है आजू बाजू, बट तुमको कानों में आवाज आने लगे किसी की, तुमको दो तीन लोग सुनाई देने लगे कि तुम्हारी बुराई कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, तो उनको हैलुसिनेशंस कहते हैं. ऐसे लोगों को चीजें दिखती भी हैं, ठीक है ना, फील भी होती है कि बॉडी में कुछ चल रहा है. फिर उनका माइंड उनके कंट्रोल में नहीं रहता, उनको लगता है उनकी माइंड की बातें दूसरे लोगों को पता पड़ जाती हैं. तो दिस इज स्किज़ोफ्रेनिया, थोड़ा थोड़ा जो मैंने बताया आपके लिए. ओके, समझ आया तुमको? ओके, नेक्स्ट लाइक देयर वर 14 हैंड्स. ओके, आई कांट सी द नेक्स्ट हैंड. तो श्रुति श्री वॉन्ट्स टू गेट अनम्यूटेड. होस्ट यशदीप, ओके. सो विशाल हैज आस्क्ड द क्वेश्चन अगेन कि भाई हम इतना जो गुस्सा करते हैं पार्टनर्स पे, सिस्टर्स पे, क्यों करते हैं? ठीक है, हम जब कभी कभी बहुत चिढ़ जाते हैं, एज इन आप अपनी बहन पे कभी कभी बहुत ज्यादा चिढ़ गए, बहुत गुस्सा आ जाता है, मारपीट हम लोग कर देते हैं, तो ये गुस्सा जो आता है ये हमारी शॉर्टकमिंग है. हम हमारे गुस्से को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं. हमें ये समझना जरूरी है कि हम किस बात पे चिढ़ते हैं, कि हमें सच में कोई मूड डिसऑर्डर है या हमें कोई प्रॉब्लम है, या हम अपना टेम्परमेंट लूज बहुत जल्दी कर जाते हैं. देखिए, बहुत बड़ी चीज है गुस्सा आना. उसमें बहुत से बच्चे होते हैं जिनका जो टेम्परमेंट होता है ना, तरीका जो सलीका होता है, कुछ जल्दी क्या बच्चे बहुत जल्दी चिड़चिड़ा जाते हैं, कुछ बच्चे जरा में अपनी बात अपने ही मन में रख लेते हैं, कुछ जल्दी बच्चों का फ्रस्ट्रेशन टॉलरेंस ही नहीं होता. किसी ने कुछ बोला, अगर तुम्हारी बहन ने तुम्हारा पेन ले लिया, मम्मी ने बात नहीं सुनी, तो वो एकदम से गुस्सा कर जाते हैं. तो जो गुस्सा आता है ना, उन बच्चों को बहुत आता है जिनमें कई बार डिप्रेशन के सिम्टम्स भी होते हैं, उन बच्चों को भी आता है जिनमें अपोजिशनल डिफाइन डिसऑर्डर के सिम्टम्स होते हैं, उन बच्चों को भी आता है जो अपनी जिनकी कम्युनिकेशन खराब रहती है. तो अगर आपको किसी बात पे चिढ़ हो रही है, गुस्सा जल्दी आ रहा है, तो आपको ध्यान देना है कि भाई मैं क्यों गुस्सा हुआ, क्या बात हो गई थी. जब आपका माइंड ठंडा हो जाए ना, फिर बाद में सोचो कि मैंने अपनी बहन को क्यों मारा, क्या बात पे मुझे गुस्सा आया, मुझे क्या बात बुरी लगी. तो उस पूरी की चीज को डिफेक्शन इन्वेस्टिगेशन कहते हैं ना, जैसे CBI वाले करते हैं, पूरा इन्वेस्टिगेट करो अपने बिहेवियर को, क्या बात थी. कई बार बहुत से बच्चों को चिड़चिड़ाहट गुस्सा तब भी आता है जब वो भूखे होते हैं, खाना नहीं खाया हुआ होता है, नींद नहीं हुई होती है, टेंशन होता है एग्जाम का, किसी चीज का, तब भी वो लोग गुस्सा करते हैं. तो आपको अपने बिहेवियर को देखना पड़ेगा कि क्यों आप गुस्सा कर रहे हो, खुद को, खुद का जज बनना पड़ेगा. और फिर आपको धीरे धीरे आप डिसेक्ट करोगे तो आपको समझ आ जाएगा कि क्यों आप इतना ज्यादा गुस्सा करते हो. हाउ टू कीप डिस्टेंस फ्रॉम सोशल मीडिया, यू हैव टू अटेंड टुमारो सेमिनार. To, it's a very huge topic. How to control hypertension? Hypertension or hyperactivity? कौन सा question पूछना चाह रहे हो आप लोग? श्रुति श्री कौन है ये? इसको unmute खोना है. Hormones का question है. What are hormones? So basically जो hormones हैं, body में बहुत सारी glands होती है. तो हम जब बड़े हो रहे होते हैं ना, तो हमारी बॉडी में हार्मोन रिलीज होते हैं. ऊपर यहाँ पे होता है हाइपोथैलेमस, जिससे ग्रोथ हार्मोन निकलता है, जिससे हमारी हाइट हेल्थ बढ़ती है. यहाँ पे थायराइड होता है, यहाँ पे थायराइड हार्मोन निकलता है. थायराइड नहीं निकलेगा तो भाई हमारी बॉडी के मेटाबॉलिक फंक्शन खराब हो जाएंगे. थायराइड कम निकलेगा तो हम बहुत मोटे हो जाएंगे. थायराइड बहुत ज्यादा निकलेगा तो हम बहुत पतले हो जाएंगे. ठीक है, फिर एड्रिनल होता है, फिर कॉर्टिसोल होता है. कॉर्टिसोल तब निकलता है जब हमें मतलब डर हो जाता है ना, एकदम से सामने अगर शेर देख लिया, सामने टीचर को, प्रिंसिपल को देख लिया, तो एकदम से जो एकदम हार्ट बीट बढ़ने लगती है, हाथ पांव ठंडे हो जाते हैं, तो कॉर्टिसोल निकलता है. तो ऐसे बॉडी में बहुत सारे हॉर्मोन्स होते हैं जो आपके माइंड, आपके बिहेवियर, आपकी स्लीप, आपके एपेटाइट को चलने में हेल्प करते हैं.
Okay, somebody has asked ki your grandfather had a brain stroke and he forgets and angry. This happens. That's a stroke ke baad depend karta hai brain ke kaun se area mein stroke hai. अगर ब्रेन के ऐसे एरिया में स्ट्रोक है जहाँ से फ्रंटल लोब जो है आगे वाला जो दिमाग का हिस्सा है वो बिहेवियर को कंट्रोल करता है और उसके कारण याद और टेम्पोरल लोब जो होता है वो मेमोरी को कंट्रोल करता है. अगर स्ट्रोक इन एरियाज में है तो देखिए ज़रूरी नहीं है कि उनकी याददाश्त वापस आए, बट आप उनको दवाइयाँ आती हैं, आप साइकेट्रिस्ट के पास जाओ तो वो उनका गुस्सा कंट्रोल करने के लिए और उनकी मेमोरी बढ़ाने के लिए दवाइयाँ देंगे. घर में आप उनको ओमेगा 3 फैटी एसिड्स खिला सकते हो. ओमेगा 3 फैटी एसिड किन चीज़ों में होता है, जैसे वॉलनट्स हो गया, फिश वगैरह हो गया, बादाम हो गया, ये सब चीज़ें आप दोगे उससे ओमेगा 3 फैटी एसिड बढ़ेगा तो उससे उनकी मेमोरी अच्छी हो जाएगी. हुने ने पूछा है कि इज रनिंग मोर प्रॉफिटेबल एंड इफ अदर्स प्लीज टेल. रनिंग इज डेफिनेटली वेरी प्रॉफिटेबल. आप अगर घर पे नहीं है तो आप एक जगह पे खड़े होके भी रनिंग कर सकते हैं. योगा जैसे ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस होते हैं, जैसे प्राणायाम होता है या फिर अपना बहुत से कपाल भाती होते हैं, जिससे आप ब्रीथ ज़्यादा करो, ऑक्सीजन लेवल ब्रेन को ज़्यादा जाएगा तो उससे आपका कंसंट्रेशन इम्प्रूव होगा. और जितनी भी आपकी बॉडी की जैसे आपको पीटी क्लासेस जो होती हैं सिखाते हैं, सारी कोई भी एक्सरसाइज 15 मिनट्स हर बच्चे को एक्सरसाइज करनी चाहिए ताकि उसका माइंड, हार्ट, लिवर सब चीज़ें हेल्दी रहे. ओके यशदीप, आई विल मेक यू द को होस्ट, वेट अ मिनट. Is it done? Yes, ma'am. Okay. So, can we now take a group photo? Yeah, sure. Because there are a lot of queries to your email or. Yeah, they can. You can share my email and they can ask. So everybody, please switch on your videos. We'll have a group photo. All so happy. One, say cheese. I have to do this. No. Am I visible in this? Like the photo? Yeah, ma'am. One more. Okay, we are done. Oh, Jasmini, you can. I'll unmute you. With this, we come to the end of an excellent and enlightening session. On behalf of the Women's Health Team of SAC, I express my heartfelt gratitude to Dr. Sameeksha Sahu for sparing her valuable time from a busy schedule and joining us today for the webinar. I thank all parents and students for being such a wonderful audience. I'm sure each one of us takes home new knowledge, new ideas, new experiences from this session. Thank you. Thank you, everyone. Thank you so much for being there. Thank you, everyone. Thank you, ma'am. It was a pleasure. It went well. Yeah. We can leave the meeting now.
Okay, great. Bye, everyone. Thank you. Bye, everyone.